So yeah, hello everyone. I think all of your exams are over, right? We can get a couple of responses so that we can just kickstart this thing. It will be better yes, if yeah this yeah is a interactive section session. And today what we are primarily planning for, like you might already be knowing ki we are here for Hack Overflow event, and like it's sort of a development based event, and there are a couple of things that is quite that might be quite difficult to start. So we have tried sort of a thing that where we'll be presenting all the things, all the prerequisites that would be necessary, and also explaining them a bit, like so that you can largely kickstart that thing. You'll also be getting brief idea about how you can start with this development thing and all. We'll be further discussing about all of this. So like yeah, and we have also tried this session to be interactive, as well as the slides are also like we have kept a couple of things there. Maybe अच्छे लगेंगे तुम्हें most probably. Yeah, it's more like a discussion. We will here discuss the technologies that you can use to start up with the problem yeah that yeah you yeah will provide it in that Hack Overflow. Yeah, so yeah, so I think we can start, right? Decent part of the session baki theek hai. So the first welcome slide, as it was very important, so yeah, from here I'll start. So yeah, primarily you all know, like largely we are here for Hack Overflow. This is nowhere sponsored by Stack Overflow, just the name is that. So what this Hack Overflow is basically, that is the major problem thing that we need to and also like in case we can okay, in case you guys have any doubts, you can also mention them in chat so that apna na parallel is to move out karte rahenge. Okay, all right. So you might be knowing about this event, you might not be knowing about this event. There are a couple of things that we just want to clarify. So what this hackathon will actually be, you will be given a problem statement. That problem statement would be sort of a problem statement that that our society is already facing. You will relate to that problem statement for sure, and that problem statement you need to give a solution. That should be a software solution. The software solution can be in terms of web ad or mobile application. What tech stacks you need to follow, and what are the things that you could go around would be like, that is the thing that we can will be discussing further in the slides. In case you have started with something, so you can follow that as well, and or else we are just here to make you start with something that you can use. Tapan, do you want to mention something? Yeah, and you are totally independent to choose any kind of technology for the solution. It's not yeah. necessary that what we discussed today, you use that only. And so this is just we are taking that example to make you understand things clear and easy. Yeah, perfect. And also this event is sort of an India-based event. We have just kept this icon right there. So you will having a decent amount of competition, but there is also a couple of priorities that will be given to our college students. So we definitely believe that you should have a decent participation for this event. Even the prize money for this event is highest among all. The first prize is 10,000, second prize is 7,000, the third prize is 5,000. You might be knowing about this, you might not be knowing about this, but yeah, I just mentioned that. So largely this is clear about Hack Overflow, what our event is and what the things that we are here. I think Pankaj, you can discuss about the purpose, that why, what are the things that we'll be doing today. So our main purpose is to make you give a startup for starting with the problem solution. So whatever we will discuss today, it will help you to design your solution in the form of web or web application. And lastly, we will cover all the things that you must know before get started to the Hack Overflow. This is the thing that we'll be doing. What we'll not be doing, like basically there are two things. There are some things that we'll be doing, there are some things that we'll not be doing. You are already aware that it's a development event. We can't teach you the end-to-end development. That's a big task. Even we learned it, like even the software developers are still learning that. It's a continuous process. But what we are largely planning, we'll give you a head start and the most significant details. Why this most significant details is highlighted now? I'll just give you an example. Let's say
let's say what are these most significant details. Let's say you are learning couple of formulas, बहुत सारे तुमने formula रटे math में, a plus b का whole square, a plus b के whole cube, a square plus b square and all that stuff, बहुत सारे. But you know that a plus b का whole square is most important, right? वहाँ पे अपन, this is the thing that we'll be using at most of the places. We have just covered those portions largely यहाँ पे, कि हम उन सभी चीजों को include कर पाए. And like whatever the things that we have realized for solving this particular problem statement or solving any particular problem statement, the things that is most frequently used, उसको हमने एक जगह से sum up करने का try करा. That's why this slide thing took a decent amount of time. We took around I guess a day or two to complete this. So yeah, we are, it is expected from you कि तुम लोग अच्छे से सुनो, है ना? Yeah, Pankaj, I think what's the agenda for today? वो बता देते हैं जो नहीं समझना है, मतलब ये क्या नहीं. यस क्या नहीं है ये बताओ. तो अगर तुम लोग सोच रहे हो कि हम आज के मतलब पीपीटी में ये डिस्कस करेंगे कि व्हाट इज द प्रॉब्लम स्टेटमेंट ऑफ हैक ओवरफ्लो, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला है. इट जस्ट द इंट्रोडक्शन ऑफ सम टेक्नोलॉजीज और टर्म्स दैट माइट बी इम्पोर्टेंट और यूजफुल टू डिजाइन द सॉल्यूशन, जस्ट दैट. या एंड ऑल्सो एक हेड स्टार्ट तुम्हें मिल ही जाएगा कि तुम्हें कहाँ से स्टार्ट करना है. द फर्स्ट थिंग दैट कम्स टू माई माइंड कि ठीक है, ऐसा सॉल्यूशन तो मैं तो सोचने में आ रहा, बट हाउ विल आई इम्प्लीमेंट दैट. वो जो हाउ विल आई इम्प्लीमेंट दैट वाला क्वेश्चन है ना, दैट इज द क्वेश्चन दैट वी आर गोइंग टू आंसर टुडे. डज दैट मेक सेंस? वी वॉन्ट डिसेंट पार्टिसिपेशन फ्रॉम यू ऑल. तुम लोग है ना, कहीं कहीं पर हमने अच्छे अच्छे मीन्स भी लगाए. यू कैन ऑल्सो रिएक्ट एज वेल अगर तुम चाहते हो तो, और यू कैन ऑल्सो स्पीक आउट. दैट वुड बी मच मोर ग्रेट. Is that clear till now? And in case in between, if you have any doubt, you can simply drop a message here. And Meenakshi, you can interrupt us or tell us about any doubt if someone asks. Yes, sir. Sure, sir. All right. So I think we are on track, right? All of us. Couple of messages which we definitely want. And we will be really appreciated if you ask more number of questions or doubt, because it will help you in designing the solution of the problem. Yeah actually. All right, theek hai, we can move ahead. I think so. The agenda for today, basically we have just categorized the today's agenda in four major portions. What are the four major portions? We have kept the first thing as HTML CSS. You also, like whoever is aware of about this HTML CSS, they will be knowing that we can't teach you in one class, and it is not sort of a thing that you can just, we'll just tell you and you'll just grasp it at once. Like there is some practice involved around that. We'll be sharing you a couple of things that will be very necessary, and also telling you about some of the things that will be very necessary to do these things. Those topics तो तुम्हें करने ही है, उसके अलावा तुम्हें जितना करना है करते जाओ, ऐसा वाली चीज़ें, ठीक है? The second thing is basic JS. JS पता है तुम लोगों को क्या होता है? What is JS? JavaScript. Yeah, perfect. ठीक है. तो JS is basically JavaScript and it is nowhere related to Java. Java and JavaScript are two different languages. The third thing is APIs and JSONs. इस वाले portion को अपन cover करना चाहते हैं. We'll be telling about what the API is actually, और इसको बहुत अच्छे से बताने वाले. Seriously, हमने काफी अच्छे से सोचा भी है. We have spent a decent amount of time for explaining this particular APIs and JSON वाला topic. अच्छा लगेगा. With the live example. हाँ, live examples भी. अच्छे हैं. You'll find that interesting. And the fourth thing would be Google Maps. Google Maps is basically कि तुम लोगों के फोन में होता होगा ना navigation वाला Google Maps. You go to some place and you navigate to that particular position. How do you do that? You use Google Maps. In case you want to use that particular thing in your particular application, how will you do that? ये सारी चीज़ों के बारे में भी अपन डिस्कस करेंगे. Largely these are the four bigger aspect topics. ये सारे topics अपने आप में बहुत independent है, बहुत vast है. बट हमने इसको अगेन बताया कि मोस्ट सिग्निफिकेंट स्टफ्स को हमने एक जगह कैटेगराइज करा. आई फील ऑल ऑफ अस आर कंफर्टेबल इन हिंदी एज वेल ना, या फिर विल जस्ट मोस्टली ट्राई टू कीप इट इन इंग्लिश. आई फील कि रिस्पांस तुम लोग नहीं करते यार. इफ समवन हैव प्रॉब्लम इन हिंदी देन यू कैन ड्रॉप. सर आई डोंट नो हिंदी वेरी मच. या गोविंद इट विल बी गुड in English. Yeah perfect. We'll just continue in English. I think or it's very important that you guys should respond. Tum log chat mein kuch likhte raha karo. It's not just a presentation, it's a conversation or a kind of discussion between you guys and us.
वही वही हमने बहुत मेहनत करके बनाई है, अंडरस्टैंड दिस. चलो द फर्स्ट थिंग दैट वी वांट टू डिस्कस इज HTML CSS JavaScript मिस्ट्री. देयर इज नो मिस्ट्री अराउंड दिस बट वी लार्जली वांट टू टेल यू कि व्हाट दिस HTML CSS JavaScript इज एंड व्हाई डू वी एक्चुअली नीड दिस राइट. सो आई थिंक या बेसिकली देयर आर टू मीम्स रिलेटेड टू दैट. अपन राइट वाली इस वाली पर फोकस करते हैं. वी विल जस्ट फोकसिंग ऑन दिस वन. इससे बहुत चीजें क्लियर हो जाएंगी व्हाट इज HTML CSS JavaScript इज. ठीक है. So what this HTML is, let's say you want to design this human body. So there will be something as an skeleton. There will be something that will be controlling the actions. There will be something that will be controlling the styles. Matlab, a skeleton is sort of a thing that will give the shape for this particular insan. Is aadmi ko agar hame shape dena hai, so we'll need something as a markup language jo ki HTML hai. HTML is basically, मतलब I guess तुम लोग second year में हो, तो most of you might be having this syllabus. I just skip that quickly क्योंकि कोई कोई जो CS में नहीं है, so they'll be also understanding. इसलिए ये सारे topics हैं इसमें included. So yeah, what this HTML is, I think we are very clear. See, this is sort of a skeleton only. What the CSS is, in case we just want to add couple of style to this HTML, let's say अपन HTML को थोड़ा सा decorate करना चाहते हैं, तो we'll use something called as CSS. And in case we want to give some actions to that, that will be JavaScript. ये nervous system तुम्हें दिख रहा होगा ना. Nervous system basically in case अपन हाथ को move करना चाहते हैं, so that is a sort of action that we need to perform. And this action can be done with the help of JavaScript. इसमें से ना ही ये programming language है और ना ही ये programming language है. Both of these are markup language. Just JS is a programming language. ठीक है. अगर सेकंड एग्जांपल देखो, फील आ रहा, मेरे को लग रहा है कि काफ़ी अच्छा फील आ जाएगा. सेकंड एग्जांपल इज शॉर्ट ऑफ इलेबोरेटिव. यहाँ पे हमने ऊपर बर्गर लगा दिया. बर्गर में कुछ कुछ फीलिंग्स हैं, मतलब स्टाइलिंग. मतलब अच्छा एग्जांपल नहीं है ये, मतलब तुम लोग शायद अगर रिलेट कर पाए तो ठीक है, एल्स तो लार्जली ये एग्जाम्पल है. बेसिकली जावास्क्रिप्ट इज कनेक्टिंग द थिंग्स, एज यू कैन सी दैट इन दैट एग्जांपल देयर इज ओनली बंस एंड द लास्ट प्रोडक्ट एंड द मिडिल थिंग इज इट इज giving the meaning, means just JS is giving the meaning to something. Yeah, only yeah. One, you cannot say that it is a burger. Yeah, yeah. So the final one is a happy bun. We need something that is helpful to connect the thing or to give a meaning. Yeah, perfect. Chalo, all right, I think we can move to the next slide. So I think we are clear with HTML, CSS and JavaScript. Couple of responses. Perfect. I think let's move to the next slide. इसमें I guess HTML CSS JavaScript का purpose clear है. Anyone? Yes sir. Okay sir. Yes sir. Perfect. ठीक है. So for HTML again like थोड़ा थोड़ा अपन details cover करना चाहते हैं. इन तीनों topic का we want to cover थोड़ा थोड़ा details की so that you will be getting a decent amount of idea to what this is and where basically पता है क्या? Whenever you will be doing these things ना, the first question that might come to your mind कि कहाँ लिखना है इसको, है ना? That is a question. कुछ जो जिन्होंने अभी तक start नहीं करा, तो we'll just show कि क्या क्या कर सकते हैं इसमें. The HTML already we have showed कि इससे अपन है ना ये blocks बनाते हैं. इससे what we do, इससे अपन just skeleton बनाते हैं in any program or any application that is there. उससे in case अगर हमें उसका skeleton बनाना है, तो we want to use HTML. Whatever the things will be there, that should be written with HTML itself. अभी हो सकता है ये शायद feel ना आ रहा हो. I'll just show you a couple of demos. The first thing that we want to answer is where can we write this HTML, है ना? Like, do you know कि HTML अपन direct चला सकते हैं कि या do we need any separate thing for that? Text editor. Right. Sorry, Nishant? Yeah, Nishant. Sir, we write to put in text editor and run it in browser. हाँ, text editor. अच्छा, अगर हमारे पास text editor नहीं हो तो कर सकते हैं क्या? Yes. हाँ, तो भी कर सकते हैं. या एक्चुअली मतलब ब्राउजर है ना, ब्राउजर इज मच मोर कैपेबल टू डू दिस. तो
बेसिकली पता नहीं सिमिलर रिस्पॉन्सेस नहीं चाहिए, निशांत ध्रुवा कल्पेश दीज थ्री रिस्पॉन्सेस मेरे को सिमिलर सिमिलर दिखता है, और लोग भी रिस्पॉन्ड करो यार अच्छा लगेगा, बहुत मेहनत लगी है तो ठीक है। एच टी एम एल या वे ठीक है मैं दिखाता तो मैं ना एक जैसे कि एच टी एम एल में क्या होते हैं ना टैग्स होते हैं, पंकज ये वाला डेमो करके दिखाऊँ ना। हाँ डेमो ज़्यादा सही रहेगा। ठीक है देखो मैं तुम्हें दिखाता, तुम सबके लैपटॉप में है ना नोट पैड होगा, आई जस्ट ओपन माई नोट पैड, आई जस्ट ओपन माई नोट पैड, इस पर मैं ना एक लाइन लिखता हूँ, माई नेम निशांत ठीक है, एंड देर इज अ क्लोजिंग टैग एसोसिएटेड विद दैट। ये जो एच वन और एच टू मैंने लिखा ना इट इज जस्ट अ थिंग, इससे पता चल जा रहा है इसे कि ये हेडलाइन है, इसके लिए ना पूरा डॉक्यूमेंटेशन यहाँ पे इंक्लूडेड है कि किस चीज़ से क्या पता चलता, इनकेस अगर तुम्हें आइडिया नहीं है तो यू कैन जस्ट गो टू दिस एम डी एन वाला डॉक, यहाँ पे है ना सब कुछ मिल जाएगा, या फिर यू कैन डायरेक्टली सर्च कि अगर तुम्हें हेडिंग लिखना है तो क्या कर सकते हैं, उसके लिए अपन मान लो एच वन लिखा माई नेम इज निशांत एंड यू विल जस्ट सेव दिस, सेव करने के लिए मैं ना कंट्रोल एस से सेव करता हूँ ठीक है, तो आई एम सेविंग दिस, आई विल जस्ट नेम इट एज ए ए ए दैट कार्ड इज रियली इंपॉर्टेंट द एक्सटेंशन वी आर गिविंग यहाँ पे जो एक्सटेंशन अपन दे रहा है ना इसमें लास्ट में लिख रहे हैं एच टी एम एल सिंस वी आर लर्निंग अबाउट दिस एच टी एम एल, दिस इज दिस आई एम सेविंग ऑन माई डेस्कटॉप, तो डेस्कटॉप पे मैंने सेव कर लिया, नाउ इट गॉट सेव्ड, इफ आई गो टू माई डेस्कटॉप यू कैन सी यहाँ पे ए ए आ गया ना, दिस इज क्रोम का आइकन भी आ रहा है, इफ आई क्लिक ऑन दिस तो देखो माई नेम इज निशांत आ रहा है एंड दैट इज बोल्डेड, वाई दैट इज बोल्डेड बिकॉज मैंने यहाँ पे ना इसको एच वन टैग में लिखा था, इफ आई राइट समथिंग एल्स लेट्स से आई विल राइट मान लो मेरे को है ना एच वन इतना बड़ा नहीं लिखना, मैं तो थोड़ा सा छोटा लिखना, एच टू माई नेम इज दुबा ठीक है एच टू एंड आई जस्ट सेव दैट अगेन, सॉरी जस्ट सेव दैट अगेन, अब मैं इसको फिर से रिटर्न कर देता हूँ, तो देखो ये थोड़ा सा छोटा आया ना, दीज थिंग्स कैन बी वेरिएबली मेंटेन, ये जो अलग अलग टैग्स हैं इसके अराउंड दीज टैग्स आर मेनली फॉर doing these things कि तुम इसमें variation कर सकते हो, this tags are not only for variatic variable for this size only, मतलब हम सिर्फ ऐसा नहीं कि सब साइज ही से ही कर सकते हो इसको, इसको अपन और भी चीज़ें कर सकते हैं, जैसे मैं एक साथ एग्जाम्पल दिखाता हूँ, लेट से हमने जो यहाँ पे एग्जाम्पल कवर किया ना बस उन्हीं को कवर करते हैं क्योंकि टाइम ज़्यादा है नहीं और डिसेंट अमाउंट ऑफ टाइम है, फटाफट कम्प्लीट कर रहे हैं इसको, वेयर इज दिस ठीक है, हमने एक बटन दिया, लेट से तुम्हें एक बटन बनाना ठीक है, तो अपन क्या करेंगे यहाँ पे एक बटन करके टैग रुपी, हाउ विल यू फाइंड दीज टैग्स, अगर ये किसी का भी क्वेश्चन है तो ये तुम्हें ना डायरेक्ट उस डॉक पे मिल जाएगा, इवन तुम गूगल में सर्च करोगे कि इसका टैग क्या होता बटन के लिए तो वो तुम लगा सकते फ्लैश, इवन यू कैन डायरेक्टली फाइंड आउट द कंपोनेंट्स डायरेक्टली ऑन द गूगल, हाँ अगर तुम लोगों को लग रहा है कि बहुत वर्बोज हो रहा तो भी गोविंद एक लाइव एग्जांपल मतलब देख के दिखा दे कि हां दिखा दे दिखा दे हां दिखा दे देख अभी मैंने ना यहां पे क्लिक करके एक बटन बनाया एंड आई हैव जस्ट सेव्ड इट कंट्रोल एस, आई विल गो अगेन टू दिस इसी ए वाली फाइल में एंड इफ आई एंटर तो देखो यहां पे क्लिक लिखा हुआ आ गया ना एंड दिस इज अ बटन आई कैन क्लिक ऑन दिस, इस बेसिकली दीज थिंग्स आर जस्ट प्रोवाइडिंग मी अ स्ट्रक्चर फॉर दिस इवेंट, अगर मान लो मेरे को ऐसा कुछ बनाना था तो व्हाट आई विल डू आई विल जस्ट राइट इट हियर, अच्छा डू वी प्रेफर राइटिंग दिस ऑन अ नोट पैड, वी डोंट प्रेफर, वाई वी डोंट प्रेफर, देख रहे हो इतना शिद्दत लग रहा, शिद्दत क्या लग रहा, लेट्स से आई एम राइटिंग अ अगेन आई एम राइटिंग अ बटन अगेन, बटन मैंने लिख दिया एंड अगेन आई एम राइटिंग की लिख मी और इसके बाद मेरे को फिर इसको क्लोज करना पड़ रहा, बेसिकली आई नीड टू क्लोज दिट अगेन, तो ये This is like ये बहुत अच्छा वे नहीं है ना, this there should be some notepad is not specifically meant for the HTML, yeah notepad is not specifically meant, उसके लिए अपन हमारे पास होते हैं code editors होते हैं, you can what you can do you can just we'll prefer कि VS code download कर लो, VS code editor एक होती है इस पर भी same काम होगा, if I'll do देखो मैं एक बार दिखा देता हूँ यहाँ पे भी, let's say I'm opening this VS code, you can think of VS code is like a place where you can write the code more easily, it will help you to write the code, yeah most of the developers world mein yahi use karte hain, so tumhe bhi use karna hi chahiye, so let's say maine yahan pe bhi same cheez likhna, jaise maine is file ko pehle save kar leta, extension is very important as I have already said, to yahan pe main .html laga ke again main extension save kar leta, now if I'll do
सेम थिंग H1 जैसे मैंने H1 लिखा ना तो यू कैन सी मैं को ये सजेस्ट कर रहा कि H1 को आप ऐसे बना सकते हो. एंटर करा देखो लिखा गया ना सिमिलरली. यहाँ पे मैं कुछ भी लिख सकता हूँ सिमिलरली. इफ मैं थोड़ा नीचे आ गया मैं ये लिखता भी नहीं है लेट्स से मैंने H2 लिखा अगेन ये सजेस्ट कर रहा. मैंने बटन लिखा बटन सजेस्ट कर रहा. मैंने इमेज लिखा मेरे को इमेज लगाना है इसमें ठीक है. मैंने IMG लिखा इमेज विथ सोर्स सजेस्ट कर रहा. ये इसका सिंटेक्स होता है यू कैन इजिली फाइंड दिस पर्टिकुलर सिंटेक्स. अगर तुम्हें कोई इमेज लगानी है तो यू कैन डायरेक्टली पुट अ इमेज. मैं तुम्हें इमेज भी लगा के दिखा देता एक बार को. कौन सा इमेज लगाऊं इसे मैं चाहिए नहीं मेरे पास कोई भी वो मीम लगा दे कोई भी. हाँ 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 मैं ना यहाँ से किसी का इमेज निकाल लेता. शुभम का इमेज निकाल लेते हैं. डेस्कटॉप पे इमेज है ना इसको मैं वो करता हूँ प्रॉपर्टीज. इसकी मैं फाइल पाथ जो है ये कॉपी कर लेना. ये बेसिकली इसको मैं बता रहा कि ये यहाँ पे रखी हुई है इमेज कंट्रोल की और स्लैश सजेशन आएगा नहीं बहुत मुश्किल. मैं डॉट स्लैश डेस्कटॉप पे मेरा शुभम रखा हुआ है राइट शुभम डॉट पी एन जी. अभी मैंने ये इमेज इसको सिग्निफाई करते हैं. यू कैन इजिली फाइंड दिस कि कैसे लगाते हैं. अभी जैसे मैंने ये इमेज लगा दिया ना इफ आई जस्ट सेव दिस सेव तो वही रखा है. इफ आई जस्ट ओपन दिस इनसाइड माय ब्राउजर इनकेस तुम लोगों को लगे ना कि कुछ भी अजीब हो रहा तो जस्ट बता देना मेरे को. देखो क्या गया ना इमेज. अभी इमेज की साइजिंग वाइजिंग बहुत अजीब है ये भी बहुत अजीब है सब कुछ अजीब अजीब है. हमें इसको स्टाइल करने की ज़रूरत है. हियर हियर इज द थिंग this second slides comes into the picture again. So now you can relate the HTML with the skeleton right? Now you can relate this HTML into the skeleton button image div. acha div kya hoti div bhi kuch nahi hoti div bhi ek element hai jo ki tumhe iske piche tum kuch bhi likh sakte ho aur usko style kar sakte ho. div is sort of a division theek hai. any doubts around this ki tum logo ko HTML ka samajh mein aa raha na kya hai exactly aur kaise implement karte hain. आई होप कि ये चीज क्लियर है राइट. परफेक्ट परफेक्ट दैट्स द डिसेंट रिस्पांस दैट वी एक्सपेक्ट. कल्पेश पित्रवा कुछ ज्यादा रिस्पांसेस नहीं आते मेरे को बस सिमिलर नेम्स आई डोंट वांट. मेरे को और रिस्पांसेस भी चाहिए. नहीं क्लासरूम नहीं है यार. हाँ, क्लासरूम नहीं है वही वही. और एक और चीज इधर कुछ लाइक का बटन भी नहीं है जिसकी तुम लोग लाइक वाइक कर सकते हो. जस्ट तुम्हें बता नहीं पड़ेगा. यस इट्स क्लियर दैट्स नाइस. या श्याम दिव्याश्री ईशा परफेक्ट जैसी अनन्या अच्छा ठीक है ये सब तो यहाँ सैमुअल रवि तेजा उत्कर्ष परफेक्ट ठीक है. ऑल राइट वेरी गुड टू गो देन. आदित्य आल्स वेल अगाथा ठीक है. मेरे को नाम अगर प्रोनाउंस करने में गलती होती है. ऑल राइट तो हमने क्या करा हमने HTML बस डिस्कस करा. वाई दिस वॉज इम्पॉर्टेंट कि तुम्हें एक स्केलेटन बनाने तो आना ही चाहिए. अगर तुम्हें स्केलेटन बनाने नहीं आएगा तो मतलब कैसे कुछ फिल कर पाओगे राइट. अच्छा यहाँ पे हमने एक डिसेंट सा मीम लगाया है. पता नहीं तुम लोगों को दिख रहा कि नहीं. देखो यहाँ पे एक पर्सन है मैन वोमेन वाइट ब्लैक पुअर रिच एशियन. ये सारे के सारे क्या है ना ये सारे के सारे अलग अलग टाइप के लोग हैं बट सबका स्केलेटन इज सिमिलर. ये चीज़ तुम्हें बहुत ज़रूरी है समझने के लिए. कोई भी वेबसाइट होती है ना उसमें बहुत सारे वेबसाइट का स्केलेटन है ना बहुत सारा सिमिलर जैसा होता. देयर आर नॉट मच मॉडिफिकेशन उसकी स्टाइलिंग में चेंजेस होता जिससे तुम्हें वो बहुत कूल लगती है. मैं तुम्हें दिखाऊँ जैसे एक एग्जांपल दिया था. अभी हमने कॉग्निशा की वेबसाइट लाइव करी थी ना. मैं दिखाता हूँ सबने देखी है ना कॉग्निशा की वेबसाइट. ऑल ऑफ अस हैव सीन दिस कॉग्निशा वाली वेबसाइट cognisha.in. Oh, you just are hearing that word for the first time. नहीं नहीं ये तो नहीं होगा. बहुत बहुत पब्लिसिटी हुई है. पब्लिसिटी टीम कुडोज. मैं तो मैं ना एक बार इस वेबसाइट को खोल कर दिखाता. देखो cognisha.in को खोलकर ये भी पता है तुम्हें ये समझ में नहीं आ रहा ये सॉर्ट ऑफ इसमें स्टाइल बहुत सारी लग रखी है लेकिन इसका मैं तुम्हें कोड दिखाऊंगा. ये सॉर्ट ऑफ बहुत सारी HTML पहले है. HTML से इस सब कुछ स्ट्रक्चर किया गया उसके बाद हमने स्टाइल करने के लिए कुछ कुछ लगाया. देखो कोड अगर देखना है ना कंट्रोल यू दबा दें तो उससे तुम्हें इसका पूरा कोड दिख जाता. देखो यहाँ पर ये कोड लिखा हुआ है. ये HTML ही है सारी कुछ कुछ स्टाइल्स लगी हुई हैं. यू लर्न दैट यू कैन रिलेट दैट समथिंग सिमिलर टू दैट वी हैव डन. ये मतलब एक ऑग्निशा वेबसाइट में नहीं थे पूरे वर्ल्ड के जितने D2C की वेबसाइट है ना इसको भी तुम कंट्रोल यू करो तो मैं ना इधर HTML लिखेगी बहुत सारी लिखी हुई HTML से सब जगह मतलब जितनी भी वेबसाइट रन हो रही है ना वर्ल्ड सबको ये HTML तो चाहिए ही. मतलब
कभी कभार देर आर अदर फ्रेमवर्क एल्सो, लेकिन लार्जली वो मैनिपुलेट करके HTML में कन्वर्ट करते ही हैं, एल्स तो पता नहीं चलेगा ना ब्राउजर को, React, Angular वगैरह वगैरह. ठीक है, ऑलराइट, लेट्स मूव ऑन. तो आई थिंक HTML तक हम क्लियर हैं. व्हाट डू वी वांट अब? अब हम चाहते हैं कि वी वांट टू स्टाइल ऑल द कंपोनेंट्स दैट वी हैव, राइट. यहाँ पे देखो, इसके लिए हमने कुछ डिसेंट मीम्स लगाई हैं. देखो ये है ना, विदाउट CSS ऐसी लग रही है, इसको मैंने CSS लगाया ना, ऐसा कूल बन गई. थिंक ऑफ इट, कितना अच्छा लग रहा. तो ये मतलब अच्छी बात है, मतलब शायद तुम लोग रिलेट कर पाए हो. तो यू कैन रिलेट इट विद द मेकअप थिंग्स. हां, मेकअप थिंग्स परफेक्ट पंकज एक्सपीरियंस. ठीक है, तो आई थिंक let's first understand how you can link this particular designs, no? All these designs that you have, how you can link this to your HTML wala thing. You right now you have this particular thing jahan pe tumhare paas hai na sare content likhe hue, but there is no styling associated with it. ab tumhe kya karna isme, you want ki thode se na main style laga do. ye dono portion hai na apan cha rahe hain bahut tezi se cover kar le, kyunki because ye to matlab large le aani chahiye, isliye na css ko fatafat nikalte hain. theek hai, देखो तुम्हें पहले लिंक करने आना चाहिए इस CSS को. अगर लिंक करना है ना, तो उसके लिए बहुत सारे वेज है. तुम जैसे इंटरनेट पर कोई सर्च करोगे ना, हाउ डू वी लिंक CSS टू HTML, तुम्हें ना चार आर्टिकल्स मिल जाएंगे, स्टैक ओवरफ्लो या फिर बहुत सारे वेबसाइट्स हैं, तुम्हें तुरंत समझ में आ जाएगा. बट एक बेसिक सा तरीका बताता हूँ, अगर तुम्हें सेम फाइल में लिंक करना है तो सेम फाइल में लिंक करना. अच्छा, एक और चीज़ हमें बतानी, ठीक है, बाद में बताएंगे. देखो, लेट्स से तुम्हें ना इसमें CSS लिंक करना है, तो इट विल राइट दिस HTYLE ना, तो इससे क्या होगा, एक सजेशन आएगा जो कि ये बन जाएगा. देखो ये टैग्स तो हमें पता है, टैग्स आर द पार्ट ऑफ HTML. ये दिस इज अ टैग फॉर दिस स्टाइल शीट, ये स्टाइल शीट इससे लिंक हो जाती है. अब इसके बीच में जो भी लिखूंगा ना, उसे वो बहुत कूल हो जाएगा. मैं तो करके दिखाता, अभी इमेज तुम्हें दिख रही थी कितनी कितनी बड़ी थी, राइट. आई थिंक शुभम की इमेज हमने लगाई थी ना, अभी दिखाते हैं तुम्हें वापस से, वो लोड करते हैं. देखो दिख रही ना कितनी ज़्यादा बड़ी, ये बटन तो अलग ही छोटा हो गया, बटन में तो कुछ है ही नहीं. मैं थोड़ा थोड़ा बटन को भी बड़ा कर देता, बटन में कुछ लिख देता, लिख नहीं दिखती दिख. H2 में भी कुछ लिख देता, कुछ भी लिख दो. माई नेम इज, ठीक है, और इस फाइल को वापस से रिरेंडर कर लेते हैं. देखो ये सब कुछ आ गया, चेंजेज आ गए. अब मेरे को क्या करना है ना, मेरे को लग रहा है कि ये इमेज बहुत अच्छी नहीं है, आई डोंट लाइक दिस इमेज की इतनी बड़ी होनी चाहिए. व्हाट विल आई डू, आई विल जस्ट डू कपल ऑफ थिंग्स, जिससे है ना ये इमेज की साइज वाइज सेट हो जाए. कैसे सेट करेंगे, IMG, इस इमेज का हमने नाम लिखा, हमें क्या करना पड़ेगा, वी नीड टू टेल कि ये इमेज हमें चाहिए IMG एंड दिस ब्रैकेट्स, एंड इसके अंदर वी विल राइट ऑल द प्रॉपर्टीज. ये तो सिंटैक्स है ना, दिस सिंटैक्स इज कॉमन फॉर ऑल द CSS दैट विल राइट. कि तुम लोग लिखोगे उसके लिए तो सही में सबके लिए कॉमन है. लेट्स से तुम्हें इस डिफ के लिए लिखना, व्हाट विल यू डू इफ, अगर तुम H1 के लिए लिखना क्या करोगे, H2 के लिए लिखना, ऐसे कर देंगे. इसके अंदर जो भी चीज़ें लिखेंगे ना, दैट विल बी उसका स्टाइल. लेट्स से मैं एक लिख के दिखाता तुम्हें. इमेज का हमें है ना विथ लेटेस्ट सेट करना है, विथ शुड बी ओनली 100 px, इधर सेंटीमीटर नहीं होता, px होता, मतलब सेंटीमीटर भी हो सकता, मतलब अभी तुम लोग px समझो, px और ठीक है px, जैसे मान लो बेसिकली px इज स्टैंड फॉर द पिक्सल, दैट इज अ बेसिक यूनिट फॉर द इमेज. या तो यहां पे विड्थ हमने 100 px लगाया. अब जैसे मैं इसको एंटर करूंगा ना, रिफ्रेश करूंगा स्पेस को, तो देखो कितना छोटा हो गया इमेज. दैट इज व्हाट आई वांट ना, कि इमेज मेरा छोटा है, ऐसा नहीं कि जितना बड़ा इमेज है उतना ही बड़ा हो जाए. वी आर एबल टू अचीव दिस. अभी मान लो आई वांट टू डू दिस, माय नेम इज xyg, इसका मैं कलर चेंज करना चाहता हूं. तो xyg कहां लिखा है हमने, where we have written my name is xyg, it is written inside h2. ठीक है, देखो. अच्छा, तुम लोगों को यू आर नॉट फीलिंग ना कि बहुत ऑफ टॉपिक जा रहे हैं, इन केस एनी टाइम यू एनीवन फील ना, तो थोड़ा सा बता सकते हो, आई गेस दैट वुड हेल्प एज वेल हम लोगों को. चलो, तो और प्लीज बताना तो जरूर यार. ठीक है, h2 में लेट्स से आई वांट टू गिव अ कलर टू दिस. तो यहां पे मैं जैसे कलर लिखूंगा ना, कलर में बहुत ऑप्शंस आ गए. मान लो मेरे को पिंक कलर चूज करना, डोंट जज मी बट ठीक है, अभी है ना पिंक कलर चूज करा, देखो ये पिंक कलर का हो गया, राइट. व्हाई पिंक गोविंद, हो गया भाई. लेट्स से मैं ब्लू कलर चूज करता हूँ. चलो
तो देखो अब ना ब्लू कलर आ गया, मैजिक मैजिक तो कुछ चाहिए तो बेसिकली यू कैन सी दैट दिस कोड एडिटर हेल्प अस टू रिकॉग्नाइज द कलर. हाँ हाँ इवन कोड एडिटर ये सब चीज़ें बहुत हेल्प करेगा. इन केस यू विल डू दैट इन साइड दिस ना तो मजा नहीं आएगा. देखो कुछ सजेशन भी नहीं आ रहा, कलर वाला भी चेंज नहीं हो रहा है. तो वी स्ट्रांगली रिकमेंड कि तुम लोग VS को डाउनलोड कर लो. इट्स अ वेरी इजी सॉफ्टवेयर. i3 वाले सॉफ्टवेयर कंप्यूटर में भी है ना बहुत डिसेंट चल जाता. ठीक है आई थिंक नेक्स्ट चलते थोड़ा सा. एक चीज़ मैं तुम्हें पता है एक अब तुम्हें मैं ना एक केस बताता हूँ. दैट केस विल काउज एन एरर इन ऑल ऑफ दिस थिंग्स. फर्स्ट व्हाट आई वांट टू मेक श्योर कि सब लोग अभी तक लाइन पे है ना कि एनी डाउट्स दैट वी हैव. डू वी हैव एनी डाउट्स एनी ऑफ अस? और इफ इट इज क्लियर तो क्लियर भी बोल सकते हैं. नो सर परफेक्ट ऑल राइट ठीक है. अगर किसी और पे तो नहीं है ना परफेक्ट ऑल राइट. देखो मैं दिखाता हूँ अभी है ना एक मैं तुम्हें प्रॉब्लम दिखाऊंगा. दैट प्रॉब्लम हम लोग साथ में फिगर आउट करेंगे कि उस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे कर सकते हैं. मैं दिखाता तुम्हें पहले तुम्हें प्रॉब्लम समझना इंपॉर्टेंट है. देन वी विल ऑल दी फिगर आउट कि साथ में कैसे सॉल्व करना. लेट्स से मैं दो लोगों का नाम उठाता कल्पेश एंड ध्रुव. ठीक है तो मैं यहाँ पे माई नेम इज कल्पेश लिखता, सेकेंड नेम इज ध्रुव. अभी देखो अब मैं इसको रिफ्रेश करूंगा तो दैट नेम शुड कम राइट. अभी इफ यू विल नोटिस वन थिंग ना, मैं सारी स्टाइल हटा दे रहा हूँ. सारी नहीं बस ये इमेज वाली स्टाइल. इफ यू विल नोटिस वन थिंग ना, यहाँ पे मैंने H2 लिखा था एंड दिस H2 इज सिग्निफाइंग बोथ ऑफ देम. मतलब कल्पेश भी ब्लू हो गया ध्रुवा भी ब्लू हो गया. आई डोंट वांट व्हाट आई वांट कि कल्पेश पिंक हो और ध्रुवा ब्लू हो राइट. तो व्हाट कैन आई डू इसके लिए? तो मतलब प्रोबेबल सॉल्यूशन में तुम्हें लगेगा कि शायद इसको टैग ही बदल दो. टैग बदल दो ठीक है. कल्पेश को H1 कर देते हैं और ध्रुवा को H2 कर देते हैं. तो कल्पेश का कलर हो गया पिंक. एंड नाउ आई अगेन रिफ्रेश दिस. तो देखो ये H1 इज पिंक एंड दिस H2 इज ब्लू. लेकिन अब क्या हमने कॉम्प्रोमाइज कर लिया इसके कारण साइज गड़बड़ हो गई. आई डोंट वॉन्ट टू कॉम्प्रोमाइज साइज एज वेल. देर इज समथिंग अराउंड दैट जो कि बहुत हेल्प करता और जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है. आई डेफिनेटली वांट कि तुम लोग ये सब ये चीज़ समझो. अभी मैं दोनों का H2 कर देता और मैं इसको सही करके दिखाता तुम्हें. तो अभी दोनों सेम साइज की है, दोनों ब्लू कलर की भी है. इसको सही करने के लिए आई अगेन कम बैक टू द स्लाइड्स. देखो हमने क्या डिस्कस कर लिया. वी हैव डिस्कस्ड कि हम लोग HTML को कैसे लिंक करेंगे. वट वी हैव नॉट डिस्कस्ड इज क्लास एंड ID. ये दोनों चीज़ें ना बहुत इंपॉर्टेंट है. उसका तुम्हें ये मीम भी अच्छा लगेगा. राइट नाउ आई थिंक तुम्हें ये मीम रिलेट ही नहीं होने पा रहा होगा, बट अगर किसी को आइडिया है तो वो हो जाएगा. एल्स तो मैं ये मीम तुम्हें रिलेट कराने का ट्राई करता. ठीक है व्हाट आई कैन ट्राई. देखो सिंस राइट नाउ आई एम नेमिंग बोथ ऑफ देम एज H1 और बोथ ऑफ देम एज H2. दोनों H2 के अंदर मैं ना ये H2 वाला पैरामीटर कंसिडर ही नहीं करता. आई डोंट वॉन्ट कि इस H2 के बेसिस पे इसको मैं नाम करूँ. मैं पता क्या चाहता, मैं चाहता हूँ कि इसको मैं कुछ और टैग दे दूँ जिससे मैं इसको रेफर कर सकूँ. तो देर आर टू थिंग्स फॉर डूइंग दैट. वन थिंग इज ID एंड द सेकेंड थिंग इज क्लास. अगर भारी भारी हो गया तो वापस से बोलता मैं. ठीक है द फर्स्ट थिंग इज ID, द सेकेंड थिंग इज क्लास. क्लास से क्या होता, क्लास मैंने लिखा मान लो ब्लू कलर, कुछ भी नाम दे सकता है. ये मेरा कस्टम नेम है ब्लू कलर वाला. ठीक है एंड द सेकेंड वन का मैंने क्लास दिया पिंक कलर वाला. ठीक है दीज आर टू क्लास नेम्स दैट आई हैव गिवन. एंड नाउ व्हाट आई डू, आई जस्ट रिमूव दिस एंड आई जस्ट रेफर दिस टू दिस. अभी मान लो तुम्हें रेफर करना, कैसे कर सकते हैं ब्लू कलर वाला. इसको मैं कलर देना चाहता एक्वा नहीं ब्लू देता सिंस इट इज ब्लू कलर वाला. देखो अभी पता है एक और चीज़ मैं दिखाता पिंक कलर वाला. कलर इज पिंक. अच्छा डू यू थिंक इट शुड वर्क? पहली चीज़ तो ये, डू यू थिंक इट शुड वर्क? एनी ओपिनियंस भाई? हैव लेफ्ट द मीटिंग, क्या हो गया? यस तो डू यू थिंक इट विल वर्क? रिस्पॉन्स मैं बताता हूँ.
देखो इट वोंट वर्क. व्हाई इट वोंट वर्क? क्योंकि मेरी आवाज आ रही है ना पंकज? अमल कह रहा है डॉट नीडेड. हाँ डॉट लगेगा, परफेक्ट. व्हाई डॉट लगेगा? बेसिकली क्या है ना, अपन ऐसे तभी करते हैं, ऐसे तभी करते हैं जब ये टैग नेम होती है. इफ दिस इज नॉट अ टैग नेम ना, इफ दिस इज नॉट अ टैग नेम सो वी डोंट डू इट दिस वे. क्लास के लिए अपन पीछे डॉट लगा देते हैं, और अगर आईडी होती तो पीछे हैश लगा देते हैं. तो अब हमने डॉट लगा दिया, अब ये पर्टिकुलर उस क्लास पर रेफर करता है. मैं फटाफट ये वाली चीज़ इसके फटाफट बताता हूँ कि ईजी पर है. अब देखो अपन अपने अपन लोगों ने ना ये वाली चीज़ अटेंड कर ली. वी प्रेफर यूज कि तुम लोग क्लास यूज़ करो. आईडी और क्लास में क्या डिफरेंस होता है? अगर क्लास अपन है ना, एक क्लास हमने ये बना ली, अगर अपन सेम बना देंगे ऐसा और फिर भी करेंगे तो ये काम करेगा, दोनों पे काम करेगा. बट आईडी वर्क्स ओनली फॉर वन. इनकेस अगर तुम्हें डिफरेंस नहीं समझ में आया तो मैं तो एक बार इंटरनेट पे सर्च कर लेना, सब कुछ ईजी है, बहुत ज़्यादा कुछ कॉम्प्लिकेटेड नहीं है. तो क्लास एंड आईडी का कॉन्सेप्ट ये है. आगे चलते हैं क्योंकि टाइम से आउट ऑफ ना हो जाए अपन. तो आईडी हाइट विथ मैंने बताई दिया कि हाइट एडजस्ट कर सकते हैं. मैडिंग पैडिंग मार्जिन एक बार सर्च कर सकते हैं. कलर मैंने बताई दिया. लार्जली तुम्हें यही चीज़ें चाहिए होंगी, और कुछ कुछ चाहिए तो एमडीएन डॉक्स का यहाँ पे लिंक है, एमडीएन वेब डॉक्स. इस पर क्लिक करोगे यू विल गेट गो टू यू विल गो टू दिस पर्टिकुलर वेबसाइट. और यहाँ पे है ना दुनिया में जितनी भी एचटीएमएल सीएसएस जावास्क्रिप्ट है वो सब यहाँ लिखी हुई हैं. यहाँ के अलावा कहीं नहीं लिखी हुई हैं, मतलब लिखी हुई हैं और भी जगह, मतलब यहाँ पे सब कुछ लिखी हुई है. मेरा ये कहने का मतलब था and all the other components have the same syntax. Basically हमने तुम्हें syntax एक बार बता दिया. अच्छा एक छोटी सी चीज, ये तो मैं मीम बहुत ज़्यादा सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, व्हाट अ बूटस्ट्रैप इज. ये इसलिए बता रहे हैं, ये बस है ना एक बार ऊपर ऊपर दिखा दे रहा है तुम्हें क्या है. तुमने HTML CSS लिखना सीख लिया, राइट? ऑल ऑफ अस आर वेरी कंफर्टेबल हाउ टू राइट HTML CSS. कैन वी गेट कपल ऑफ रिस्पॉन्सेज प्लीज? कंफर्टेबल डेफिनेटली करना चाहिए. तो बहुत बहुत एफर्ट लगी है यार, समझो इस बात. ठीक है तो HTML और CSS से तुम्हें काफ़ी कंफर्टेबल फील कर रहा है. अभी क्या चाहते हैं अपन? अभी चाहते हैं ना किसको, तुम समझ पा रहे हो ना ये वाला चीज़ कितना मेहनत हो जाएगी इन केस इफ़ यू वांट टू डू दिस पर्टिकुलर थिंग. मतलब इन केस यू वांट टू बिल्ड एक पर्टिकुलर कॉम्पोनेंट, मान लो तुम्हें फॉर्म बनाना है तो एक ही चीज़ को कितना कितना बार लिखना पड़ेगा. दैट इज़ नॉट व्हाट इज. क्लास आईडी वंस अगेन, आई लव द नेटवर्क. ऑलराइट ठीक है मैं बता देता हूँ एक बार है ना, बहुत बहुत क्विकली बता देता हूँ. देखो यहाँ पे क्या है, ठीक है. देखो क्या है यहाँ पे, हमारा प्रॉब्लम ये था, प्रॉब्लम बस ये था कि सिंस वी हैड बोथ ऑफ दीज थिंग्स इन टू H2 वाला टैग, तो वी कांट चेंज द कलर विथ H2 वाला टैग. सो वट वी वॉन्टेड टू अप्लाई अ सेपरेट एंटिटी ऑन दिस, जिसको मैं रेफर करके है ना इसको हमेशा चेंज कर सकता हूँ. तो मैंने इसको नाम दे दिया इस क्लास को ब्लू कलर वाला. द नेम यू कैन गिव एनीथिंग. सो वट एवर इज ब्लू कलर वाला क्लास ना, दैट विल मेक दैट उस सब का कलर जो है ना ब्लू हो जाएगा. इधर जैसे सिंटेक्स लिखा हुआ बेसिकली. तो सॉरी हाँ, जैसे सिंटेक्स लिखा हुआ बेसिकली. तो अभी फाइल डू, तो क्लास हो गया. अभी इन केस यू वांट टू डू द आईडी थिंग ना, तो आईडी में क्या होता है, यू कैन जस्ट रेफर वन ऑफ देम. अभी मैं क्लास के लिए दो कर दूंगा, दो तीन चार पाँच, मैंने ऐसा 50 लगा दिया. ठीक है अभी सारे में सारे आ जाएंगे यहाँ पे, देख रहे हो सारे के सारे ब्लू हो गए. अभी इन केस आई वांट, अगर मैं इसको आईडी लिख देता ना, मैं तुम्हें करके दिखा देता. ये सारी फीचर्स है ना यहाँ पे करने बहुत आसान हो जाती. मैं इसको ना आईडी लिख देता, सारी आईडी हो गई. ठीक है ये पिंक कलर वाली भी आईडी हो गई. आईडी को रेफर करने के लिए हमें हैश लगाना पड़ता. आई रिफ्रेश द सेम थिंग, अब देखना तुम्हें क्या रिस्पॉन्स मिलेगा. अच्छा ठीक है. ओ गॉट इट. देखो क्या हो रहा वाला हैश, ये सेम फाइल में काम कर जाएगी तुम्हारे लिए. पर बात करने देना तो वापस रन कर. राइट नाउ ऑल फाइव इज इन द सेम फाइल.
लेकिन अगर आप मैं इसको सेपरेट फाइल में करके दिखाता तो ये काम नहीं करती एक्चुअली, मतलब लेकिन अभी यहाँ पे काम कर जाएगा। मैं वो एग्जांपल दिखाने के लिए मेरे को थोड़ा लग जाएगा। बेसिकली आईडी क्या होता है ना, आईडी ये होता है कि तुम्हें ना एक बार अगर किसी एंटिटी को यूज कर रहे हो वंस एट अ टाइम उस पर्टिकुलर फाइल में तो यू कैन यूज दैट, एल्स तुम्हें ज्यादातर है ना क्लास प्रेफर करना चाहिए। दैट इज व्हाट आई वाज एक्सपेक्टिंग टू टेल। आई गेस इट इज क्लियर विद यू। चलो आगे चलते फटाफट। बूटस्ट्रैप, तो बूटस्ट्रैप क्या है तुम्हारा? बूटस्ट्रैप इज जस्ट टू सिंप्लीफाई थिंग्स। यहाँ पे ऑलरेडी हमने बता रखा है कि इट इज नथिंग दैट इससे तुम्हारी चीजें है ना भारी हो जाएंगी। इट इज जस्ट देयर टू सिंप्लीफाई थिंग्स। अगर तुम इस वाली वेबसाइट पे आओगे ना, यहाँ पे क्विक स्टार्ट का तुमने ऑलरेडी लिंक लगा रखा है, इसमें तुम्हें ना CSS और HTML इसकी इंक्लूड करनी पड़ेगी और JavaScript भी। आफ्टर यू हैव इंक्लूडेड दीज थिंग्स ना, यहाँ पे इन्होंने ऑलरेडी HTML लिख के दिया, ये HTML कॉपी करो और तुम्हारा काम हो जाएगा। जैसे मैं एग्जाम्पल करके दिखाता, तो मान लो कुछ कूल सी चीज बनानी है, बट कूल चीज दैट यू वॉन्ट टू मेक, लेट से तुम्हें ना तुम्हें ऐसा कुछ बनाना रेंज वाला, ओ भाई सॉरी, लेट से तुम्हें ये वाला चीज बनाना है, ये जो रेंज है ना ये वाला। और इसको अगर तुम HTML से बनाने जाओगे ना तुम्हारी हालत खराब हो जाएगी, तुम्हें JS लिखना पड़ेगा, एकदम जान निकल जानी है। अगर अगर तुम इस चीज को, इफ यू वांट टू मेक दिस पर्टिकुलर थिंग विद हेल्प ऑफ समथिंग, तो देयर इज लाइब्रेरीज आर जस्ट फॉर दिस पर्पस। तो इफ यू विल कॉपी दिस पर्टिकुलर कोड ना एंड यू विल पेस्ट दिस इनसाइड योर ब्राउजर, तो दैट विल डायरेक्ट इनसाइड योर कोड एडिटर बेसिकली। I can't show you right now because इसमें CDN included नहीं है। देखो, if I have pasted it ना, now what I need to do inside getting started, there are couple of CSS जो इन्होंने already लिख के दिए, and उन CSS को we want to use। जैसे मैं एक बार quickly कर ही देता, तुम लोगों को दिख जाए। CSS और यहाँ bundle JS, ये बस copy paste करने जैसे चीज़ है। मैं अगर इस पेज पर रन करूँ ना, आई होप इट शुड वर्क। हाँ देखो ये आ गया ना, ये स्लाइडर आ गया, देख रहे हैं ये मैंने कितना कम लाइन ऑफ कोड में कितना इजीली बना दिया। इफ यू विल गो टू मेक दिस पर्टिकुलर स्लाइडर, तो तुम्हें मतलब मेहनत लगेगी शॉर्ट ऑफ, दैट इज व्हाट आई वांटेड टू टेल। ठीक है, आई थिंक वी आर क्लियर विथ बूटस्ट्रैप एज वेल। बूटस्ट्रैप इसमें है ना बहुत सारे कॉम्पोनेंट्स हैं, तुम इनकी वेबसाइट पर बस जा करके देखो, यू विल फाइंड अ लॉट ऑफ थिंग्स दैट आर वेरी वेरी यूजफुल, और जो कि तुम्हें बहुत अच्छी लगेंगी। And that is useful as well. You can think of Bootstrap as a shortcut to implement the larger complex things. Yeah, yeah, perfect. So I think Bootstrap is also clear. HTML, CSS, Bootstrap. Sir, doubt. हाँ हाँ बताओ। Sir, ये जो slider है तो अभी पूरे page के width में है ना? अगर हम इसको width छोटा करने चाहें तो कैसे करें? बहुत easy है, देखो। देखो देखो ये पूरे page की width में आ रही। यहाँ ना पूरे page की width में। मान ले हमने ये कस्टम, जैसे मान लो इसको मैं क्या कर देता अभी एक काम करने के लिए, मैं इनको टच नहीं कर रहा, इसको मैंने एक डिव के अंदर डाल देता। मैं तुम्हें डिव बताया था हमने स्टार्टिंग में, और इस कंट्रोल एक्स इस वाली चीज को मैं डिव के अंदर डाल देता। डिव इज जस्ट अ डिवीजन जो कि अपन यूज करते हैं। इसको मैं एक क्लास लगा देता, इसमें क्लास इज बेसिकली कोई भी नहीं। इसको मैं मान लो स्लाइडर नाम दे देता, एंड नाउ व्हाट आई वांट टू डू, स्लाइडर क्लास के विड्थ में फिक्स करना चाहता हूं। डॉट स्लाइडर विड्थ इज let's say whatever the number that you want, maybe 30px, ठीक है? देखो बहुत छोटी होगी, 30px बहुत छोटी कर दी मैंने, 300px, देखो हो गई ना छोटी, ये कर सकते हैं। मतलब इसी के हिसाब से तुम्हें हाइट विड्थ अगर वेरी करने आ गया है ना, तो तुम बहुत चीज़ें कर लोगे। एस्टीमेट से सब कुछ सीख लो, ठीक है? ऑलराइट निशांत? यस सर, परफेक्ट, ठीक है, वी विल जस्ट मूव ऑन, आगे चलते हैं। देखो हमने तुम्हें ना बहुत स्ट्रक्चरल चीज़ें बता दी, अगर अपन है ना इस HTML और CSS हमने पूरा ही कवर कर दिया। अब हमें जो चीज़ कवर करनी है वो है JavaScript। तो थोड़ा सा ब्रेक ले लेते हैं, सांस ले लेते हैं, इनकेस तुम लोगों को कोई डाउट है तो एक बार देख लेते हैं और फिर JavaScript करते हैं। कोई डाउट नहीं है ना? या है? हाँ ध्रुव, डाउट है ना? बताओ। ध्रुव यू हैव डाउट? सर वो शायद पुराना मैसेज था। अच्छा सॉरी, ओके 253, सॉरी माय बैड। ऑलराइट,
So let's move to JavaScript IP. यहाँ से this is the portion that you need to be थोड़ा सा attentive इस point पे, क्योंकि here from here you'll be need to do a lot of things. So first thing that we want to tell कि JavaScript is not a मतलब is not equal to Java. Java और JavaScript is two different languages. That is मतलब वो अपन एक्सपेक्ट कर रहे हैं शॉर्ट ऑफ मतलब पता ही है तुम्हें तुम लोगों को अगर नहीं पता है तो जावास्क्रिप्ट और जावा दो अलग अलग लैंग्वेजेस होती है इससे रिलेटेड बहुत सारी मीम्स मीम्स दिखती मेरे को इसीलिए मैंने बता दिया सो व्हाट दिस विल बेसिकली डू ऐड लॉजिक्स टू योर स्केलेटन यू हैव बिल्ड योर स्केलेटन विद हेल्प ऑफ HTML एंड नाउ व्हाट यू वांट टू डू यू हैव ऑल्सो स्टाइल्ड इट विद हेल्प ऑफ CSS नाउ व्हाट यू वांट टू डू यू वांट टू ऐड लॉजिक्स टू देम लेट्स से what the logics can be let's say we have clicked a particular button for this particular button se ye cheez ho jani chahiye cognisha wali website let's come to this cognisha wali website when we have clicked on this timeline so timeline pe this page should come up how this logic should be implemented this will be implemented with the help of programming language you might be might already heard about this C++ most of you have learned C++, Java, जो भी languages तुम लोग कर रहे हो तो फॉर वेब डेव नॉर्मली प्राइमरली इन द फ्रंट एंड स्टफ वी प्रेफर दिस JavaScript. तो लेट्स हमने कोडिंग इवेंट्स पे क्लिक किया तो ऑल दिस इवेंट्स आर कमिंग अप हमने बैक पे क्लिक किया सो इट इज गोइंग बैक सो ऑल दीज थिंग्स इज इम्प्लीमेंटेड विद हेल्प ऑफ JavaScript only. सो अब बेसिकली यार यू आर क्वाइट क्लियर कि दिस विल एड द लॉजिक टू योर प्रोग्राम और लाइक या इट विल बी फन डेफिनेटली Power comes from JavaScript, or there is a like sort of a PostScript. The next slide, देखे डरना मत. So yeah, this you can think of like if HTML and CSS is like the body or the decoration part, then JavaScript is like the spirit, edit. Yeah. Within our system. Perfect. Now, as the caption is there, the next slide, देखे डरना मत. So I hope you तुम लोग डरोगे नहीं. 3, 2, 1, go. Yes, we came up. अभी इस सेक्शन का है ना थोड़ा थोड़ा डिवाइड करते हैं मतलब देर आर थ्री थिंग्स प्राइमरीली रिटन ओवर हियर अगर इफ़ यू नो ऑल दिस थ्री थिंग्स ना तो तुम्हें ना बहुत चीज़ें बहुत अच्छे से समझ में आने लग जाएंगे एंड यू कैन डू कपल ऑफ स्टेप्स कपल ऑफ थिंग्स दैट यू माइट बी फेसिंग इशूज टू डू अबाउट ठीक है तो इन तीनों चीज़ों को अपन ट्राई करते हैं कि यू विल डू इट मच मोर इन अ बेटर वे और एक और चीज़ हमें कवर करनी अच्छा ठीक है ऑलराइट ठीक है तो लेट्स डू दिस पर्टिकुलर थिंग फर्स्ट थिंग जो इसमें है ना तुम्हारे पास सॉरी द फर्स्ट थिंग इज बेसिकली कि एडिंग JS टू योर HTML फाइल एज वी हैव एडेड स्टाइल्स विद दिस स्टाइल टैग ना यहाँ पे इफ यू अगेन कम टू द कोड एडिटर मैंने इस सब चीज़ को बहुत नीचे भेज देता था बिकॉज वी आर नॉट सीइंग द स्टाइल्स राइट नाउ All right. So now what we want to do, we want to add couple of things. क्योंकि इसमें responses add करता है. तो उसके लिए what do we do ना? We have this particular thing called as script. और इसके बीच में whatever we will write ना, that will be read as a JavaScript. अच्छा. Another thing, ये दोनों तो मतलब ये उसके हैं bootstrap के हैं ये दोनों links. Generally you should keep these links in the bottom only. राइट नो अपन स्क्रिप्ट पे आ गए सो वट एवर वी द थिंग्स दैट विल राइट हियर ना विल बी कंसिडर्ड एज अ जावास्क्रिप्ट उसको ब्राउजर जावास्क्रिप्ट समझेगा द टू क्वेश्चंस दैट वी अगेन वांट टू आंसर कि डू वी नीड टू डाउनलोड एनीथिंग टू रन जावास्क्रिप्ट व्हेनेवर यू रन दिस CSS C++ सो यू हैव समथिंग कॉल्ड C++ कंपाइलर GCC कंपाइलर यू माइट बी यूजिंग व्हेनेवर यू रन दिस जावा थिंग सो यू हैव दिस JDK डू वी नीड एनीथिंग फॉर जावास्क्रिप्ट एज वेल This is the question that you might be having कि कुछ डाउनलोड करना पड़ेगा कि नहीं राइट डाउनलोड नहीं करना पड़ेगा द आंसर इज वेरी लाइक अगेन दिस इज नो बेसिकली कि यू डोंट नीड टू डाउनलोड एनीथिंग JavaScript इज अंडरस्टैंडेबल बाई ब्राउजर्स द क्रोम ब्राउजर दैट यू हैव ना अगर अपन यहाँ पे लेट्स से दिस इज द ब्राउजर अगर तुम लोग मतलब पता नहीं तुम लोग ये छोटे मोटे हैक्स करते हो कि नहीं ये कंट्रोल शिफ्ट आई दबा करके दिस कोड ऑफ दिस पर्टिकुलर थिंग विल ओपन इन केस यू कैन डू कपल ऑफ हैक्स अराउंड दिस जेट से मैंने ना यहाँ पे माई नेम इज कल्पेश लिखा हुआ है मैं यहाँ पे कल्पेश को चेंज करके मैं कर देता मीनाक्षी लेट से हो गया ना अब मैं तुम्हें और कूल सब चीज़ें करके दिखाऊँ देखो यहाँ पे अभी 14 रजिस्टर्ड है हमारे हैक ओवरफ्लो में 14 रजिस्टर्ड है ना
क्या ये फालतू चीजें करके दिखा रहा हूँ, पर ठीक है। जैसे मान लो मेरे को ये 40,000 114 फलाना नेम का, देखो इतने सारे रजिस्टर्ड हो गए, स्क्रीनशॉट लो भेज दो किसी को। सॉरी ये गायब हो गया क्योंकि वो रिफ्रेश कर लेता पेज, बट हाँ अगर अपन रिफ्रेश नहीं होता, मान लो कहीं और पर यूट्यूब सब्सक्राइबर चेंज कर लो वगैरह वगैरह, मतलब छोटी छोटी बेसिक क्लाइंट लेवल पे है ना अपन जो भी चीज कर सकते हैं ना, दोज थिंग्स यू कैन मैनिपुलेट बाई दिस पर्टिकुलर कंसोल जो कि कंट्रोल शिफ्ट आई से खुलता है। इनकेस यू डोंट वॉन्ट टू ओपन दिस पर्टिकुलर ऐसे, तो यहाँ पे इंस्पेक्ट करोगे तो ये ओपन दिस कंसोल। तो यहाँ पे यू हैव ऑल दीज एलिमेंट्स जो भी यहाँ पे लिखी हुई है, वट एवर द एचटीएमएल एसोसिएटेड विद दिस पर्टिकुलर फाइल यू विल फाइंड इट हियर, वट एवर द स्टाइल्स एसोसिएटेड विद दिस इज यू कैन फाइंड हियर। देखो ब्लू कलर वाला द थिंग दैट वी हैव रिटन इज ऑल्सो प्रेजेंट हियर, यू कैन ऑल्सो मैनिपुलेट दिस थिंग्स। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब वाइल्ड डेवलपमेंट में ना बहुत टाइम पर बहुत हेल्प करती है इस चीज़ की। मे बी विद टाइम यू विल गेट टू लर्न अबाउट ऑल ऑफ दिस थिंग्स। यहाँ पे एक सेकंड टैब है दैट इज कॉल्ड एज कंसोल, जब अपन इस पर क्लिक करेंगे ना तो दिस समथिंग कम्स अप, एक खाली सी स्क्रीन आ गई जहाँ पे बोल रहे हैं कि कुछ लिखना है। आई डोंट नो क्या लिखना है यहाँ पे, है ना। तो मैं क्या करता, मेरे को लगता है कि ठीक है लेट्स डू वन थिंग, मैथमेटिकल कैलकुलेशंस करते हैं। 2 + 2 डज दैट वर्क, हाँ 2 + 2 तो 4 दे रहा है, राइट। कुछ और करते हैं, ए बी सी प्लस डी डी डब्ल्यू, ये स्ट्रिंग वाला ऑपरेशन भी हो रहा है। ये शॉर्ट ऑफ कुछ है ना प्रोग्रामिंग जैसा मेरे को लग रहा है कि यहाँ पे ना प्रोग्राम रन हो सकते हैं। अगर मैं डिसेंट सा प्रोग्राम भी लिखूँ ना इधर तो ये रन हो जाएगा। क्यों रन हो जाएगा? बिकॉज दिस ब्राउजर हैज समथिंग कॉल्ड एज अ कंपाइलर, उसको V8 इंजन बोलते हैं। वी डोंट वांट टू गो इनटू द डीप डिटेल्स, लेकिन यहीं पे है ना बेसिकली ब्राउजर इसी जगह पे सारे सारे उसको जितनी भी तुम जावास्क्रिप्ट लिखते हो ना ऑल द जावास्क्रिप्ट विल रन हियर। अगर कोई भी जावास्क्रिप्ट तुम यहाँ लिख रहे हो, इफ दैट इज रनिंग हियर दैट विल ऑल्सो रन हियर इनसाइड द कंसोल टैब। Till here are we clear? और या फिर बहुत अजीब अजीब डायरेक्शन में चलेगा अपन? No responses? Clear, clear? Perfect, perfect, all right. Yeah, thanks, thanks a lot. अभी अभी अच्छे रिस्पॉन्स हैं, ये यही चाहिए। Where we are? ठीक है मैं यहाँ था ना, परफेक्ट। मैंने इनको एक हैक बता दिया, अभी कुछ कर सकते हैं। हाँ कुछ कुछ मैं तो मस्त मस्त चीज़ करके दिखाऊंगा इसके बाद लास्ट में, है ना, बहुत कूल मजा आएगा तुम्हें तुम लोग। अच्छा ठीक हैक है ना बाद में, लास्ट में वो एक वो रखते हैं अलग सेशन। अभी पहले ट्राई करते हैं कि ऑल ऑफ दीज थिंग्स सुपर, और इसमें जावास्क्रिप्ट से तो और तुम लोग सवाल हैक कर सकते हो। यू हैव सीन दैट वो वाला थिंग ना क्रोम का ऑफलाइन वाला चीज़, वो अपने आप अनलिमिटेड आ जाएगा पॉइंट्स ये सब कुछ। चलो अब क्या करते हैं, यहाँ पे यू वांट टू डू द जावास्क्रिप्ट, यू वांट टू राइट कपल ऑफ कोड जो कि रन कर दे, मतलब कुछ कोड लिखना चाहते जो कि है ना जावा ब्राउजर को समझ में आ जाए। एंड वेयर वी आर डूइंग दैट, वी आर नॉर्मली डूइंग इट दैट इनसाइड दिस स्क्रिप्ट वाला टाइप। वट एवर वी राइट इनसाइड दिस स्क्रिप्ट दैट विल बी ट्रीटेड एज अ जावास्क्रिप्ट, ये ब्राउजर इसको ऐसे ही समझता। इज देयर एनी बेटर वे टू डू दिस? तो या डेफिनेटली इट इज, लेकिन अभी तुम ये समझो कैसे करते हैं। बाकी तुम एक बार इंटरनेट में सर्च करोगे ना तो तुम्हें मिल जाएंगे कि बहुत सारे अलग अलग तरीके होते हैं जावास्क्रिप्ट इंक्लूड करने के। स्क्रिप्ट में लगा करके तुम अलग अलग फाइल में लगा दो, सेम कस्टम इनलाइन स्टाइल्स भी लिख सकते हो। बट अभी लार्जली एक ही पॉइंट कवर करते हैं कि स्क्रिप्ट के अंदर यू कैन राइट वट एवर यू वांट। अच्छा देखो अगेन आई विल रिलेट इट टू CSS, कि CSS में इनकेस वी वॉन्टेड टू सेलेक्ट समथिंग, लेट्स से हमें इमेज को छोटा करना, तो हम पहले इमेज लिखते थे और उसके बाद हम बताते थे कि ठीक है इस इमेज की विड्थ 100 px कर दो। डू वी नीड एनीथिंग हियर एज वेल? राइट, अपन व्हाट द नॉर्मल लॉजिक से कि H2 लिख दो सर, और H2 में बोल दो कि H2 को बेसिकली व्हाट डू वी वांट टू से कि H2 के क्लिक पे गूगल, या फिर मे बी H2 के क्लिक पे नहीं, कुछ बटन है ना हमारे पास बटन की google.com all right, this is particular thing that if you want to perform ki whenever I'll click on this particular button, yahan pe hamare paas ek button tha, main laga deta wapas se button aur isko thoda main kam kar deta, aur is this will tell ki all right. So whenever you will click on this button, what do we want to tell? So whenever I'll click on this button, तो google.com खोल दो। I need to do something जिससे ये पता चल जाए
we know how to do that in CSS. We basically we just have this particular tag और उसके बीच में ये दो braces लगाते हैं ऐसे वाले and whatever the property that we want to assign क्या अपन यहाँ लिख देते हैं. The similar thing we want to do it here as well. मान लो similar thing अभी है ना मेरे को programming नहीं आती. I'm just developing this particular language. चलो ऐसे ही मैं कर देता बटन लगा देते हैं तो ये तो यहीं पर एरर दे रहा मेरे को मजा नहीं आ रहा. तो बेसिकली अपन ऐसे कर नहीं सकते. आई डायरेक्टली कम टू द सिंटैक्स कि कैसे करते हैं. अगर तुम लोग अभी स्लाइड को देखोगे तो स्लाइड में अपन ने फर्स्ट वाला पोर्शन कवर कर लिया. हाउ डू वी एड HTML टू अ पर्टिकुलर पेज यहाँ पे स्क्रिप्ट के अंदर करते हैं. देखो इन केस यू कैन सी माई पॉइंटर एज वेल. देखो दिस इज इन साइड स्क्रिप्ट और यहाँ पे हमने एक सोर्स करके एक फाइल लगा दी और दिस इज अ सेपरेट फाइल. यू कैन डू इट दिस वे एज वेल और यू कैन ऑल्सो राइट इट इन साइड दीज स्क्रिप्ट टैग्स. बोथ आर द सेम सिमिलर वेज. जस्ट अगर फाइल को फ्रेगमेंट करना है तो यू कैन जस्ट नेम अ सेपरेट फाइल विद दिस नेम एंड यू कैन डिफाइन अ सोर्स टू दैट. दैट इज द सेम थिंग. तो ये तुम्हारा तरीका हो गया हाउ यू कैन एड द HTML. नाउ वॉट यू वॉन्ट टू डू यू वॉन्ट टू सेलेक्ट दिस पर्टिकुलर थिंग. सेलेक्ट एनी पर्टिकुलर एलिमेंट. इन केस यू वॉन्ट टू सेलेक्ट एनी पर्टिकुलर एलिमेंट लेट्स इसके लिए हमारे पास पहला तरीका है सेलेक्ट अ पर्टिकुलर डिव. अब ये मतलब एक सॉर्ट ऑफ सिंटेक्स है. हाउ कैन ये सिंटेक्स है मैं भगवान तो हूँ नहीं कि मैं बता दूँ तुम्हें कि ये चेंज करना है. यू कैन चेंज दिस. हमें रटना ही पड़ेगा. रटना क्या पड़ेगा मतलब चार बार तुम कर लोगे तो यू विल जस्ट नो कि क्या है. तो बेसिकली एक सिंटेक्स होती है डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सेलेक्टर और इसके बीच में वी विल राइट डिव. डिव इज बेसिकली द एलिमेंट ऑफ दिस. आई जस्ट डू दैट. लेट बटन. अच्छा अगेन दिस लेट. अच्छा ठीक है. दीज आर जस्ट डेटा टाइप्स. यहाँ पे जावास्क्रिप्ट में है इंट कॉन इंट वैर ये सब चीज नहीं. इंट होता है ना क्या बोलते हैं लोग इंट लॉन्ग वगैरह वो सब नहीं होती. जस्ट वी हैव दिस सिंगल थिंग लेट कॉन्स्ट और वैर. इसका डिफरेंस अलग से सोच सकते हो बट जनरली यू कैन यूज लेट अभी के लिए. बटन अगर करें और वी विल राइट द सेम सिंटैक्स दैट वी आर सीइंग हियर. क्या देख रहे हैं डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सेलेक्टेड डिव. डॉक्यूमेंट डॉट यहाँ पे सजेशन भी बहुत मस्त मस्त आते हैं. दैट्स व्हाई आई एम सजेस्टिंग कि ये एडिटर जरूर डाउनलोड कर लेना. क्वेरी सेलेक्टर एंड इनसाइड क्वेरी सेलेक्टर वी कैन राइट वट एवर वी वॉन्ट टू सेलेक्ट. लेट्स से वी वॉन्ट टू सेलेक्ट दिस बटन. बटन ठीक है. इसको ब्रेसेस में लिखना जरूरी है. अब क्या हो गया ना दिस बटन गॉट सेलेक्टेड. दिस बटन गॉट सेलेक्टेड. नाउ इन केस आई विल डू दिस एनी ऑपरेशन ऑन दिस पर्टिकुलर बटन तो ये मतलब सेलेक्ट काम करेगा. अभी बेसिकली हमने सेलेक्ट कर लिया. वट वी हैव डन वी हैव सेलेक्टेड दिस पर्टिकुलर बटन बट स्टिल आर टास्क इज नॉट अकम्प्लिश्ड. वट आर टास्क इज कि ऑन क्लिक ऑफ अ बटन ओपन गूगल डॉट कॉम. तो दिस सेकेंड पार्ट इज नॉट येट अकम्प्लिश्ड राइट. वो हमें अकम्प्लिश करना पड़ेगा. ओके सो देखो इसके लिए बहुत सारे तरीके हैं. मतलब देर आर अ लॉट ऑफ वेज. देखो पहले मैंने तुम्हें एक तरीका बता दिया इस बटन को सेलेक्ट करने का. देर आर ऑल्सो अदर वेज. दो और वेज बता देते तुम्हें जो कि ईजी पड़ेंगे तुम्हें. लेट से तुम्हें आई डी से सेलेक्ट करना. इस बटन की एक आई डी होती क्लास सॉरी क्लास से सेलेक्ट करना. लेट से दिस बटन की क्लासेस बटन यू नो व्हाट द क्लास इज. तो इन केस यू वांट टू सेलेक्ट विद द नेम ऑफ क्लास लेट btn इज इक्वल्स टू डॉक्यूमेंट डॉट. यहाँ पे तुम्हें ना क्लास से सेलेक्ट करने के लिए क्वेरी सेलेक्टर में डॉट लगाना पड़ता जो तुम वहाँ पे करते थे सीएसएस में. डॉट और वट एवर द नेम ऑफ द क्लास. अभी मैंने इसको बटन रख दिया. मैं बटन नहीं रखता कुछ और नहीं रखता. कंफ्यूज ना हो तुम लोग. ए बी सी लेट से तो दिस पर्टिकुलर बटन गॉट सेलेक्टेड. अगर हाँ पहले ना इसको इस पर भी कुछ ऑपरेशन करेंगे तो दिस सेलेक्शन कैन बी डन. सिमिलरली फॉर सिमिलरली फॉर आई डी एज वेल. आई डी के लिए भी तुम सिमिलर काम कर सकते हो. तो दिस पर्टिकुलर थिंग इज डन. अब अपन क्या चाहते हैं वट डू वी वॉन्ट टू डू. लेट से ऑन क्लिक ऑफ दिस पर्टिकुलर बटन. तो देखो ऑन क्लिक ये वाला फंक्शन यहाँ लिखा हुआ नहीं है एक्चुअली बट यू कैन डायरेक्टली सर्च दैट हाउ टू मैनिपुलेट डॉम. डॉम इज जस्ट अ डॉक्यूमेंट. मतलब बेसिकली हाउ टू मैनिपुलेट विथ जावास्क्रिप्ट. इफ यू सर्च दिस करना तो यू डायरेक्टली फाइंड. तो यहाँ पे जैसे मान लो आई वॉन्ट टू मैनिपुलेट दिस बटन ऑन क्लिक ऑफ दिस बटन. तो बटन btn डॉट आई कैन डू कपल ऑफ थिंग्स हियर. यहाँ पे मतलब मैं तुम्हें कौन सा बता दूँ. देखो इसको करने का एक डिसेंट तरीका तुम्हारे पास यहाँ पे ये भी होगा. मैं फंक्शन भी उसके साथ इंट्रोड्यूस कर पाऊंगा. मैं तुम्हें एक चीज दिखाता हूँ. मान लो तुम्हें ना यहाँ पे तो ऐसे तुमने सेलेक्ट कर लिया. आई ऑल्सो शो द टेक्निक फॉर दिस एज वेल. और मैं एक और चीज पिच इन करना चाह रहा हूँ द फंक्शन थिंग. दैट विल कम राइट नाउ. अभी देखना तुम बस है ना साथ में.
विल बी वेरी कूल. बटन लगाया मैंने यहाँ पे. मैं बटन हर हर एलिमेंट की है ना कुछ प्रॉपर्टीज होती है. लेट्स से दिस बटन हैज अ प्रॉपर्टी ऑफ ऑन क्लिक. कि जैसे ही मैं ऑन क्लिक करूंगा तो देयर शुड समथिंग लाइक समथिंग शुड हैपन. जो समथिंग शुड हैपन ना दैट कुड बी अ फंक्शन दैट कुड बी अ थिंग दैट वी वांट टू ऑपरेट. मतलब अपन मान लो चाहते हैं कि है ना ये अच्छा ये बटन डॉट एनिमेशन भी मौजूद है. मान लो अपन चाहते हैं कि इस पर्टिकुलर थिंग होने से समथिंग शुड हैपन. सो लेट्स से वी वांट टू एग्जीक्यूट अ फंक्शन. दैट फंक्शन इज गो टू गूगल. ऐसे एक फंक्शन है. अभी ये फंक्शन राइट नाउ इट्स नॉट डिफाइंड. आई डिफाइन दिस फंक्शन. फंक्शन डिफाइन करने का अगेन सिमिलर तरीका. फंक्शन गो टू गूगल. आई होप स्पेलिंग गलत नहीं है. गलत है. मैच क्यों नहीं कर रही. नाउ आई विल राइट एनीथिंग इनसाइड दिस. द एनीथिंग कैन बी लेट्स से. एक और मैं तुम्हें एक छोटा सा हैक दिखा देता हूँ. कि अगर तुम्हें कंसोल टैब पे कुछ प्रिंट करना है ना तो दैट इज समथिंग. लाइक तुम लोग ऐसा करते हैं ना सी आउट करते सी इन करते. इन केस यू वांट टू डू सी आउट सी इन हियर तो यू कैन डू जस्ट कंसोल डॉट लॉग. यानी बहुत ज़्यादा चीज़ें शायद हो जा रही तो मेरे को नहीं पता चल रहा. माई मेन आई थिंक लार्जली मैंने एक बार वापस से डिस्कस कर दूंगा. तो अभी क्या होना चाहिए. वेन एवर आई क्लिक ऑन दिस बटन ना इफ विल फॉरगेट दिस पर्टिकुलर थिंग राइट ना अभी के लिए. तो क्या होना चाहिए कि इफ आई क्लिक ऑन दिस पर्टिकुलर बटन दिस फंक्शन शुड गेट एग्जीक्यूटेड एंड दिस फंक्शन शुड प्रिंट दिस पर्टिकुलर लाइन. लेट्स डू दिस. यहाँ पे क्लिक मी वाला बटन है. इफ आई क्लिक ऑन दिस पर्टिकुलर बटन अच्छा ये नीचे वाला क्लिक मी. इफ आई क्लिक ऑन दिस पर्टिकुलर बटन तो ये कंसोल टैब है ना ये देखो इस पर 6, 7, 8 बार प्रिंट हो गया. मैंने 8 बार क्लिक करा तो again I'll clear this. मैंने यहाँ पे क्लिक किया and that function is getting executed. Now you think of a way कि अगर in case you want to perform couple of operations, तुम google.com पे जाना चाहते हो, तुम navigate लगा दोगे window.navigate. अगर तुम किसी और चीज़ पे जाना चाहते हो, मान लो तुम है ना कुछ ऑपरेशन करना चाहते हो कि जैसे ये बटन क्लिक हो तो ये स्लाइडर यहाँ पे चला जाए या फिर इसका कलर इससे वो हो जाए कुछ और हो जाए चेंज हो जाए. तो ये सारी चीज़ें अपन ये ऑन क्लिक से कर सकते हैं बटन से. लेट्स तो ये बेसिकली फंक्शन वाला काम हो गया. वट दिस वाई दिस फंक्शन इज वेरी इंपॉर्टेंट ना. फंक्शन अंडरस्टैंड एलेबोरेट. फंक्शन क्यों बहुत जरूरी है. फंक्शन तुम लोगों को समझ में आ रहा हो तो बहुत जरूरी चीज है. बेसिकली इफ यू हैव अ गोल और सम सॉल्यूशन सो यू कैन डिवाइड योर सॉल्यूशन इन अ स्मॉल टास्क टाइप और यू कैन परफॉर्म दैट स्मॉल टास्क इन द फॉर्म ऑफ दैट फंक्शन. यू कैन राइट दोस small task in the form of your function. Let's suppose if you want to make a home page of your website, so you know that you need to define some small components or you need to define some actions on a button click. So you can divide those tasks or functions that you want to perform on the click in the form of a function. So basically just a small task, a kind of thing that you can think of in your solution. Yeah, actually. So, मतलब you can divide the whole thing into ना multiple components. Let's say तुम्हें क्या ना किसी particular click पे कुछ करना. So, if you will write that particular thing inside a separate function और उसको तुम regulate कर लोगे. I'll also show you one more thing जो starting में दिखाने वाले थे यहाँ पे. Or like it will be good if you think of your solution in the form of your functions. You can divide the part or various process of your solution in the form of functions. So it will give you a clear idea how you can implement the solution. Exactly. मान लो if you want to click on this particular button और तुम्हें ये है ना on click वाली चीज़ यहाँ नहीं लगानी. You just want to do it with JavaScript only. यहीं पे internally नीचे. तो यहाँ से मैं on click हटा देता. What I'll do? इसके लिए हमारे पास एक technique होती. Button dot add event listener. Add event listener that will listen to any particular event. It can listen to click, it can listen to hover as well. Kuch bhi tum karoge na, any operation that will perform, so it can listen to any of this. So let's say maine yahan pe click likha. Whenever this button is clicked, so execute something. The second parameter is execute something. So there are lot of stuff. So apne na thoda thoda jaldi jaldi karne ka try karte hain. Go to Google. Now what this logic says. This logic again says, मैंने वहाँ से ना वो बटन वाले ऑन क्लिक हटा दिए. What this logic says, whenever this button is clicked, execute this function. Whenever this button is clicked, execute this function. Right? Again, the similar thing will happen. Whenever this button is clicked, ये बटन नहीं क्यों? अच्छा. कौन सी बटन है भाई ये?
क्वेरी सेलेक्टर। अच्छा मैंने क्लास भी हटा दिया एक्चुअली, वो क्लास ऊपर वाले में। व्हाट इज, देखो क्या करना है यहाँ पे, हमें ये बटन में लगा देता मैं, क्लास नहीं है ना उसमें लगी हुई, क्वेरी टैग में है। बटन डॉट ऐड इवेंट सेशन अब क्लिक होगी तो गो टू गूगल वाला फंक्शन एग्जीक्यूट हो जाएगा, दैट इज व्हाट माय एक्सपेक्टेशन इज। लेट्स डू इट अगेन। रिफ्रेश किया गया उसका, इसलिए मैंने सो जाएगा ना। हाँ सॉरी ये रिटर्न नहीं हो रहा था, देखो अभी मैंने क्लिक नहीं कॉल करना भाई, पूरा कॉल करना भाई। ओ भाई ओ भाई, ऊपर वाला बटन है क्या यहाँ पे, हमने ये मैं हटा देता हूँ। बेसिकली है ना तुम्हें यही करना है, बटन डॉट ऐड इवेंट लिस्ट, ये क्वेरी सेलेक्टर जो है ना, देखो इसके लिए मैं ना गेट एलिमेंट बाय आई टैग नेम कर देता हूँ। क्वेरी सेलेक्टर इस पर काम नहीं करता, अब करेगा ये। ओ भाई ओ भाई, कुछ गड़बड़ हो जा रहा है, इट्स मूव ऑन। अच्छा एक बार सिंटेक्स देख लेना पड़ेगा, देख लेते हैं अगर सिंटेक्स का कुछ इशू है, लेट इट बी, अपन आगे चलते हैं, टाइम नहीं वेस्ट करते हैं। देखो लार्जली क्या है ना, दिस एड इवेंट लिसनर विल ट्रिगर अ पर्टिकुलर फंक्शन दैट वी वांट, बटन डॉट एड इवेंट लिसनर ऑन क्लिक विल डू समथिंग, और इन केस आई वांट टू क्लिक, मतलब उस बटन को अपन फाइंड करना चाहते हैं तो वी कैन डू दिस वे, और फंक्शन कैन बी एनी थिंग दैट विल कंटेन एनी पर्टिकुलर any particular input, let's say I want to calculate whether this thing is odd or even, so I'll just do if logic yahan pe maine likh liya if that number is divisible by 2, so we can write it exactly equal to 2, in case that is not divisible by 2 we can write it as odd. Does that make sense? No, yes no yes no no our responses. Yes. Any other responses? Thanks a lot. ठीक है आगे चलो यार, काफी देर लग गया, समझे टाइम बहुत जा रहा है, जल्दी करते हैं, हमें लगा था ये जल्दी जल्दी कवर हो जाएगा लेकिन ये टाइम लग गया। चलो ठीक है, तो बेसिकली अपन है ना राइट नाउ वी आर क्लियर विथ दीज थ्री थिंग्स, जावास्क्रिप्ट एचटीएमएल और सीएसएस, ये तीनों चीजें क्या करती हैं और इन तीनों का यूज केस क्या क्या है, ऑल ऑफ दिस थिंग्स आर वेरी क्लियर। लेट्स मूव ऑन टू इसके बाद वाला टॉपिक, दैट इज एपीआईस। पंकज थोड़ा तू बोल, मेरे को आवाज वो हो गई है। ठीक है तो लेट्स कंटिन्यू फ्रॉम हियर, व्हाट आर एपीआईस, सो बिफोर गोइंग टू अंडरस्टैंड व्हाट आर द एपीआईस और व्हाट आर द पर्पस दैट एपीआई फुलफिल्स, लेट्स टेक अ सिचुएशन। Let's suppose that you enter in a 5-star hotel, so probably you see a nicely decorated room where tables and chairs are there to sit and for the food. So, and you can order food here, and you know that on the back door, chefs are prepared food for you. You came in the restaurant for eating food, and you know that food is prepared somewhere on the back door. But how you will get the food? So here comes the waiters. So waiter comes to you. You give the order to the waiters, and waiter exactly knows that where the food is prepared or where the chefs are preparing the food. They take order from you. They give that order to the chef, and chef prepare that food for you. And then waiter took that food from the chef and serves you on your table. So you can relate that waiter is something is like a mediator between you and chef. So we can relate that example with our development process or the solution, because in our solution we want to show something in the form of app or web,
and there we know that there is some there somewhere on some other computer or in cloud we have the information that we want to show on our app or in the form of some website, but you need something that can take that information from that other computer or some server that located somewhere else. So you need that information comes to you. How you can get that information from there? So here comes the API. API is the mediator between your app or web that gives you the information you need to show on your website. So let's understand the same example. As you can see in the other picture here, that here we have a sort of arrangement of two cycles. The front part is we can relate it with the front end part or the UI of the website that you see when you visit any kind of website. And this is the back end part, or we can relate that back end part with the process that took when you click or take some action on your website. And the middle part is we can connect with the API, because API is something that take the information from the server and give it to you on your action or some click that you perform on the website. So let's understand the whole thing with a small animated video clip. Yeah, I think largely all of us are very clear, right? So what the back end is and what the front end is. मतलब अभी तक हमने जो भी चीजें करी ना वो सारी चीजें क्या है वो क्लाइंट पे दिखती है, मतलब वो हमें ना ब्राउजर में दिख रही है. ऑल दीज थिंग्स आर इन लाइक इट इज विजिबल टू अस एंड दैट इज रन दैट विल सर वंस मोर प्लीज पंकज वन मोर. ओके सो लेट्स मेक इट मोर सिंपलर. सो यू कैन रिलेट द फ्रंट एंड पार्ट विद द थिंग्स दैट यू सी व्हेन यू विजिट सम वेबसाइट और ऐप. Let's suppose that you open your WhatsApp. So पहले वो वाला example कर लेते हैं ना पहले. I guess ये वाला example I guess इससे बहुत clear हो जाएगा. फिर उसके बाद उस पे आते हैं. अच्छा ठीक है. ठीक है. So basically the yeah this example I'll play. पंकज पहले बता देते हो एक बार क्या है इस example. हाँ. So the situation that we have taken to understand what the APIs are, we can see the animated video of it. You can relate the situation much more after seeing it. Think of an API as a waiter in a restaurant. Imagine you're sitting at the table with a menu of choices to order from, and a kitchen is the part of the system which will prepare your order. What's missing is the critical link to communicate your order to the kitchen and deliver your food back to your table. That's where the waiter, or API, comes in. The waiter is the messenger that takes your request or order and tells the system, in this case, the kitchen, what to do, and then delivers the response back to you. In this case, example, think of an API as a waiter in a restaurant or order what to do and then delivers the, in this case, food. So the most important thing here, you can see that we give the order to the waiter. So it's a kind of request we are giving to the waiter, and the waiter go to the back door to the chef and take the order, food according to the order that you give. Yeah, there are basically two places, right? The first place is the customers. Any customer is coming to a restaurant, and that restaurant customer is placing an order. That and there is second place where the food is getting prepared. The let's assume this customer as a front end. Like the customer is sort of a person which will be like everyone will be seeing the back. The person there is something in the back door that where the food is getting prepared. That is the back end where no one has much more access to. Right. तुम लोग डायरेक्टली जाके डायरेक्ट फूड वहां से नहीं ले सकते ना. यू नीड टू टेल इट टू वेटर एंड वेटर विल गो एंड टेक द फूड फ्रॉम देयर एंड विल कम बैक. द सिमिलर थिंग इज शोन इन दिस पिक्चर एज वेल. कस्टमर हैज टोल्ड वेटर कि आई वांट दिस पिना कोलाडा. सो ही विल गो टू दिस पीछे एंड विल कम बैक एंड विल जस्ट ब्रिंग यू अ पिना कोलाडा. राइट. एंड नाउ वी कैन रिलेट दैट same example with the website or some kind of app. Let's suppose we all use the WhatsApp, right? So when you click on the icon of your WhatsApp, then a screen came up with the list of the chats that you have did with your friends or the groups. So the part you are seeing is the UI part, or we can relate the, that part with the front end or the actions that take place, like when you click on some chat and another separate screen open, that those process and that data comes, like the chats or the messages that you have sent to your friends
from where all these information are coming. These all information are coming from somewhere else. So yeah. we can relate that part, that information comes from the backend part. And what are the things that helps us to get the information from somewhere, from some other computer to your mobile? That is API. API is helping us to get the exact information that we need. In this waiter wala example, API is the waiter. So I think this example is quite clear, na? Hotel, waiter, and the food making place. Or you can relate that API did like just like that waiter gives you a food, right? So information is something that API gives you. Yeah. So you yeah. can display it. I think is that clear for all of us, or should we go again once more? Clear, no? Perfect. Yeah, perfect. So that waiter wala example is very clear. We want some more responses. Bas teen hai. Ya char hai, paanch hai. Perfect. Theek hai. Decent. 6-7 aa gaye. Nice. So basically that example is clear. Abhi I guess Pankaj pehla wala picture. Now this first wala picture will make much more sense. There is a backend developer, there is a front-end developer, they are connected with help of these APIs. If you'll think for some real-life examples, so like APIs is something that is connecting all of us. Like seriously all of us. Tumne Pankaj, I think, kaun sa example le? Abhi pehle wo Jason Jamjan, ya phir IRCTC wala example? IRCTC wala example le le. Nahi, wo baad mein samjhate hain, ek baar bas wala samjhate hain. Okay, perfect. ठीक है तो आई थिंक दिस पर्टिकुलर थिंग इज क्वाइट क्लियर कि हम एक रिस्पांस भेज रहे हैं एंड वी आर गेटिंग अप वी आर सेंडिंग अ रिक्वेस्ट एंड वी आर गेटिंग अ रिस्पांस अभी इसके बाद जब नेक्स्ट क्वेश्चन पे सो जेसन इज समथिंग दैट एपीआई गिव्स लाइक एपीआई गिव्स यू इंफॉर्मेशन इन व्हिच फॉर्मेट सो दिस इज द जनरल फॉर्मेट दैट यूज वर्ल्ड वाइड दैट इज कॉल्ड जेसन So anybody knows who is he or the name of this actor? Anyone? No name nahi jante. Oh shit. Yeah, Samuel got it right. So it's something that okay. Let's take example. This actor helps us to understand what the Jason is. Okay. So you can see that we put that actor. Or him in a curly braces, right? So that Jason Statham becomes the Jason, not J-A-S-O-N. It is J-S-O-N. In case so you can relate something fun. Yes. So something inside the braces, we call it the Jason. So you can take the. We will make you the live example of a Jason. Govind, can you? See this particular Cognition website you have seen, na? जो हम लोगों ने बनाई थी किधर गई? सबको डायरेक्ट HTML में लिख दे जो हमने तुम्हें सिखाया कि यू विल राइट दिस पर्टिकुलर टाइमलाइन इन H1 टैग देन दिस थिंग इनटू सम टैग दिस थिंग इनटू सम टैग एंड यू विल राइट ऑल ऑफ इट एक बार में बट दैट इज नॉट सॉर्ट ऑफ अ फीजिबल वे HTML तुम्हारा बहुत बड़ा हो जाएगा वी डोंट वांट दैट यूजुअली व्हाट डू वी वांट एक्चुअली वी वांट एक्चुअली कि ये डेटा है ना हमारे पास कहीं से आ जाए बेसिकली हमें ना बैकएंड ये डेटा कहीं पे स्टोर हो दैट डेटा शुड कम आई जस्ट ट्राई मेक वन कंपोनेंट ऑफ दिस एक ऐसा मैंने कंपोनेंट बना लिया लेट्स से फॉर ट्रेजर हंट तो ऐसा मैंने कंपोनेंट बना लिया एंड सिमिलर थिंग इज रिपीटिंग एवरी टाइम तुम लोगों ने लूप करा है राइट तो अभी अपन क्या करेंगे मैंने क्या करा मैंने बस एक ऐसा बना लिया एक CSS HTML की हेल्प से मतलब ऐसे इसको कहाँ पोजिशन करना ऑल ऑफ दिस थिंग्स एंड व्हाट आफ्टर आई हैव डन जस्ट एक लूप लगा दिया इसके अराउंड कि ये जो भी डेटा आ रहा है जस्ट चेंज द डेटा एंड मेक द सेम थिंग फ्रॉम वेयर दिस डेटा विल कम दैट विल कम फ्रॉम समवेयर वेयर इट इज स्टोर्ड डेटाबेस से ठीक है लेट्स इन शॉर्ट वी डोंट वांट टू राइट दोस वर्ड्स बाय आवर हैंड वी वांट दैट समथिंग इज देयर दैट गिव द होल इंफॉर्मेशन दैट वी वांट टू थ्रू वी कैन नॉट राइट द टाइमलाइन हियर एंड देन रोबोटिक इवेंट बाय आवर हैंड वी वांट दैट
something should be there that give all the information. We just need to show them. Yeah. Okay. Yeah. So when we open that website, Cognition website, go in the, can you open it again? So when we open that website, the things we are seeing, we can relate that thing with the front end, and the thing that like Cognisha, timeline, robotic events, all these things, we haven't tried it by our own hand. We are getting these information from somewhere else, and APIs are helping us to get that information. And we will now show you that how APIs gives data, means in what format they are giving us that data. Yeah. Like right now, I'll just show you this Cognisha wala website. There, there are a couple of endpoints to this. This particular thing is called as endpoints. Let's say I want to use website. मतलब link पे क्लिक करके दिखाना है मुझे तेरे को. हाँ, जैसे मान ले कि मेरे को events page में जो भी चीज़ आ रही है ना, वो सारा कुछ इस वाले link पे. जैसे मैं इस link पे क्लिक करूँगा ना, see, ये जो आया ना, this is called as a blueprint. ये पूरा एक tree जैसा आया. ये पूरा एक tree जैसा आया. इसमें 22 आइटम है. तो 22 basically ये है कि basically 22 events हैं हमारे पास. And all the events का जो भी necessary information है, all of these are here. और all of them have a same format. कि अपन है ना, इस data को use करके, यहाँ पे कुछ कुछ मैं वो कर सकते, manipulate कर सकते चीज़ों. So it's not a big deal. Means you can think of this information like a key value pair. You can see the similarity that all the information is stored in a key value pair. We have a key name, like name is the key, and the value is the treasure hunt. And star date is the key. And it has a value of like this. Yeah. और सारे में key same ही होती है. देखो first वाले में key जो है वही second वाले में भी key है, वही third वाले में भी key है. सब में key same होगी. Just this information is changing. तो इसके basis पे है ना अपन बहुत चीजें regulate कर सकते. You can think of in a way कि हमारे पास एक constant way of data है. अब बस अपन loop लगाएंगे और जितनी भी ID है सब ID को एक बार में print कर लेंगे. As simple as that. जितने भी name है सब name को एक बार में print कर लेंगे. So like in our example, as we see that we try to open a website like google.com. So we don't want to write google.com by ourselves. We need something that give that link of that website that we want to open. So we are getting that link from that registration link. You can see it here. We just put that link in our function and we use it to open. Yes, yes. Dekho, docs ka link para hua yahan pe. If you click on this doc link, so you, the same thing will also redirect on the website as well. Just a treasure hunt, if you like click on website, no? It will again go to the same place. Treasure hunt is a robotics event. Treasure hunt, if I'll go to the docs, I'll go to the same place. Right? Ye puri cheez is API se regulated hai. That is what we wanted to understand, make you understand ki ye API hai na, bahut bhagwan cheez hai. So you can relate that this actor is something that we want to show, but it is inside the curly braces. So inside curly braces is JSON, is the information that we want to show or use. Yes. It's yes. Just that simple. I think API clear, JSON clear, right? Responses. 20 log ho gaye yaar, Pankaj. काफी कंटेंट भी हमने प्लान करा था बहुत जल्दी जल्दी कवर करने का. ठीक है, एपीआई क्लियर है, जेसन क्लियर है, राइट. अब अपन कुछ कुछ एग्जांपल्स ले सकते हैं. परफेक्ट परफेक्ट, सो गुड. देखो, आई विल टेक कपल ऑफ एग्जांपल्स. लेट्स से पंकज इज द आईआरसीटीसी वाला गाय हु बुक्स द टिकट. या मैं टिकट बुक करूँ पंकज? हाँ, मैं टिकट लेता हूँ बुक. ठीक है, देखो पंकज इस टिकट बुकिंग वाला गाय, टिकट कलेक्टर है ये. अपन ट्रेन टिकट कटाने जाते हैं ना, तो हमें देयर इज सम गाय जो कि कर देता है हेल्प हमारी. लेट्स से अगर अपन वो ऑनलाइन बुकिंग नहीं कर रहे, अपन काउंटर पे जाके बुकिंग कर रहे हैं. ठीक है, तो पंकज इज अ गाय हु हैज ऑल द इन्फॉर्मेशन. पंकज के पास है ना आईआरसीटीसी का पूरा डेटा है. ही हैज दिस डेटा कि इस ट्रेन में इतनी सीट खाली है, इस ट्रेन में इतनी सीट कम खाली है. नाउ व्हाट आई विल जस्ट गो टू हिम एंड आई विल आस्क हिम कि XYZ ट्रेन में कितनी सीट खाली है. ही विल जस्ट टेल कि स्लीपर में चाहिए, किसमें चाहिए, टू एसी, थ्री एसी, किसमें चाहिए. तो आई विल जस्ट टेल कि टू एसी में चाहिए. तो टू एसी में चाहिए तो ये ही विल टेल कि 36 सीट्स खाली है. दिस इंफॉर्मेशन इज राइट नाउ कन्वेड बाय हिम, जो कि दैट इज सॉर्ट ऑफ अ वेरी बेकार सा वे. व्हाई दैट इज बेकार सा वे? बिकॉज देयर इज अ पर्सन, उसके पास एक डायरेक्टरी बनी हुई है एंड दैट डायरेक्टरी इज जस्ट चेकिंग दैट एंड ही इज जस्ट सेइंग कि ओके ठीक है, इतनी सीट खाली है, इतनी सीट कम खाली है, अभी इतनी सीट और भरनी है. और उस डायरेक्टरी को कॉन्स्टेंटली मेंटेन करना पड़ता. देयर इज अ बेटर वे ऑफ डूइंग दिस. लेट्स मूव ऑन टू अ बेटर वे. बेटर वे क्या होगा कि मैं पंकज को हटा देता हूँ.
मतलब इसको कुछ पंकज इज अ डेवलपर दैट्स इट हां पंकज इज अ डेवलपर नो डाउट तो ही इज अ डेवलपर इसने क्या करा इसने एक ऐसा सिस्टम बना दिया जिस पे अपन है ना जिस पर्टिकुलर लिंक पे जाएं तो वी विल गेट दैट इंफॉर्मेशन लेट्स से जैसे कॉग्निशा के केस में हुआ होम पेज वाला एग्जांपल ले लेते हैं सीधा सीधा हां होम पेज उस वाले एपीआई का मैं डायरेक्ट एग्जांपल लेना चाह रहा कॉग्निशा 2021 मैं क्या चाहता ना मैं कुछ ऐसी जगह पे जाना चाहता हूँ लेट्स से ये है ना ये एक ट्रेन का डाटा है और यहाँ पे मेरे को नंबर्स मिल रही हैं कि 36 सीट खाली है लेट्स से तो अगर यहाँ पे मेरे को नंबर मिल रही है ना 36 सीट खाली है तो आई जस्ट यूज दिस इन्फॉर्मेशन एनी वेज मैं जितनी बार इसे पे कॉल करूंगा मेरे को पता चल जाएगा अगर ये अपडेट हुआ होगा तो यहीं पर अपडेट हो जाएगा देर इज नो अदर एंटिटी दैट विल बी रेगुलेटिंग दिस और इससे लोड ऑफ लोगों का है ना बहुत आसान हो जाएगा इसी के कारण है ना पेटीएम जैसी वेबसाइट्स पेटीएम या फिर वट एवर द वेबसाइट्स आर देयर मेक माई ट्रिप वगैरह वगैरह दे आर बुकिंग द टिकट्स IRCTC पे हाउ दे आर बुकिंग दिस टिकट्स क्योंकि IRCTC ने उन्हें है ना इस API का एक्सेस दिया है राइट नाउ हमारे पास किस API का एक्सेस है हमारे पास इस API का एक्सेस है दैट इज गिविंग अस दिस कोडिंग क्लब का इन्फॉर्मेशन ये एक्सेस मिलना आसान नहीं है मतलब ऐसा है आसान है कुछ कुछ जगह पे राइट नॉट एवरीवन गेट दैट इंफॉर्मेशन राइट बिकॉज़ इंफॉर्मेशन इज कॉन्फिडेंशियल सो वी नीड सम काइंड ऑफ सिक्योरिटी दैट नो वन कैन स्टील आवर इंफॉर्मेशन ओनली द ऑथराइज्ड यूजर्स हां ओनली द ऑथराइज्ड यूजर उसके लिए की होती है और वो की अगर आप डाल के देंगे तो वो इन्फॉर्मेशन हमें मिल जाएगी तो ये सारे जितने भी बड़े बड़े ब्रांड्स हैं जो भी बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है जो भी इस सर्विस को सब तक पहुंचाना चाहते हैं सो दे हैव मेड कपल ऑफ APIs जिस API के हेल्प से अपन है ना दूसरी ब्रांड्स भी मान लें पेटीएम पे इफ आई एम बुकिंग तो दैट इज ऑल्सो अगेन गोइंग टू द IRCTC वाला सर्वर एंड दैट इज टेलिंग IRCTC वाला सर्वर की ओके बुक दिस पर्टिकुलर टिकट फॉर दिस पर्टिकुलर पर्सन सो दिस इज द होल फ्लो दैट इज हैपनिंग एवरी टाइम तो ऐसा मतलब शायद बहुत सारा एग्जाम्पल ले सकते हैं मे बी इन केस तुम लोगों को क्लियर है तो आगे बढ़ सकते हैं आगे बढ़ सकते कैन वी मूव फॉरवर्ड अच्छा वी कांट मूव फॉरवर्ड अभी डाउट है अच्छा वी कैन मूव फॉरवर्ड ठीक है ऑलराइट वी कैन ऑलराइट या पंकज तो नेक्स्ट पे आ जाए ना और एनीथिंग एल्स दैट वी नीड टू टॉक अबाउट इन दिस मन एक छोटा पॉइंट लाइक यू गेट ऑल द इंफॉर्मेशन इन रियल टाइम राइट लाइक इफ we take the IRCTC example when the booking start there are whole means more number of seats that are vacant but at that time you book the seat the seat number is decreases means how many vacant seats are available that number is decreases so there is a real time updation and that only is possible because we are getting the information from the APIs if we write that information like we did in our previous examples then there will be no real time updation so yes. We get the real time updated information just because we are using the API so it is the right way to get the information हाँ मतलब सोच के देखो ना अगर तुम्हारे पास APIs नहीं होंगे ना तो लेट्स से तुम्हें क्या करना यू वांट यू ऑल आर यूजिंग दिस वेदर वाला एप्लीकेशन तो यू आर नॉट टोनी स्टार्क कि तुम सब जगह जाओगे और सब जगह अपने टेम्परेचर सेंसर लगाओगे एंड यू विल फाइंड कि ठीक है यहाँ पे टेम्परेचर 41 डिग्री सेल्सियस यहाँ पे 42 डिग्री सेल्सियस ऑल ऑफ दिस थिंग्स यू कांट डू एंड दैट टेम्परेचर वाले एप्लीकेशन जो बनाए हैं ना इवन दे कांट डू Like that is very quite complicated task na australia mein kitna temperature hai we'll just go to the australia wahan pe temperature measure kara maine aur bata diya that is completely impractical that is not possible right to iske liye kya there are couple of organizations jo is temperature ko record karti hain ab ye unke paas hai ye data they want this data to expose to all of us what they are giving the api for that you want to register this covid wala vaccine abhi sabne vaccine le li dono lekin nahi li वैक्सीन नहीं ली तुम लोगों ने ओह माय गॉड नाइस थैंक्स तो वैक्सीन एक्चुअली बेसिकली कॉलेज खुल जाएगा अगर मतलब तुम लोग वैक्सीन ले लोगे तो दो डोजेस जनवरी से मुझ पर आते सुनने में तो यही आ रहा है तो बेसिकली हाँ वैक्सीन ले लो एंड द थिंग इज दैट कि वैक्सीन स्लॉट बुक करना काफ़ी मुश्किल हो गया था थोड़े टाइम पहले तो वट वी हैड डन कि आप लोगों के पास एक टेलीग्राम ग्रुप था U45 करके आई बिलीव वो टेलीग्राम ग्रुप वाले के पास कैसे इन्फॉर्मेशन आ रहा हाउ दे आर गेटिंग टू नो कि इसमें जो है ना ये हाँ मतलब दिस स्लॉट इज ओपन राइट नाउ
उसके लिए भी है ना उस पर्टिकुलर वेबसाइट ने, कोविन वाली वेबसाइट ने एपीआई एक्सपोज करके रखी हुई थी, जिससे क्या हो रहा था दैट पर्टिकुलर थिंग वाज रनिंग, कि जैसे ही वहाँ पे स्लॉट खाली होता था टेलीग्राम ग्रुप का मैसेज भेजते हैं जस्ट एन इफ एल्स कंडीशन, एज सिंपल एज दैट। एपीआई से भरे हुए हम लोग, भरे भरे हुए हैं। हाँ, एंड इवन यू कैन एक्सपेक्ट दैट यू मे नीड टू यूज द एपीआई फॉर डिजाइनिंग अ सॉल्यूशन। हाँ, यस यस। अच्छा, देयर इज वन मोर थिंग, शायद अपन उस चीज़ को भी डिस्कस करना चाहेंगे लेकिन थोड़े टाइम में, जस्ट थोड़े टाइम में अपन डिस्कस करते हैं कि तुम क्या करना चाहते हो, एपीआई को यूज़ करने के लिए क्या करना पड़ता है। देयर इज अ फंक्शन कॉल्ड, अभी आई गेस थोड़ा आगे मूव करते हैं ना, बस आई गेस एंड ऑफ स्लाइड पे ही है, जस्ट 10-20 मिनट्स मोर चाहिए और बाकी डन हो जाएगा। चलो, आई थिंक यहाँ तक हम लोग सब लोग क्लियर हैं, आगे चलते हैं। द फोर्थ पोर्शन ऑफ दिस पर्टिकुलर स्लाइड दैट इज एज वेल इंपॉर्टेंट एज वेल, कि इंटीग्रेटिंग गूगल मैप्स विथ योर with your application. This is the portion that we wanted to cover. अभी देखो इसके लिए ना we want to talk थोड़ा सा, in case तुम लोगों को पानी, मैं तो कुछ नहीं देर से बोल रहा, मगर एक सेकंड रुको मैम। या परफेक्ट। सो बेसिकली वट वी वॉन्ट टू टॉक, कि देर इज़ अ गूगल मैप्स वाला एप्लीकेशन इन योर फोन एंड यू गो टू दैट एप्लीकेशन, यू गो टू एनी पर्टिकुलर लोकेशन एंड यू कैन जस्ट गेट ऑल द इन्फॉर्मेशन जो भी वहाँ तक जाने के लिए हमें जरूरत पड़ेगी। लाइक इन केस यू वॉन्ट दैट थिंग इन योर फोन, सो लाइक इन योर सेपरेट एप्लीकेशन, अगर तुम सेपरेट एप्लीकेशन में जाते हो तो यू आर क्वाइट क्लियर कि वहाँ पर उनकी API कुछ एक्सपोज होनी चाहिए और उसको यूज़ करके अपन वो कर पाएंगे। दिस थिंग इज आई फील इज़ वेरी क्लियर कि API तो चाहिए हमें, नहीं तो गूगल का डेटाबेस से अपन कैसे चीज़ें ले आएंगे, उसको लाने के लिए गूगल ने कुछ एक्सपोज करा होगा चीज़ें, तो फ्रॉम दैट थिंग ओनली वी कैन टेक ऑल द डेटा वट एवर वी वॉन्ट एंड देन ओनली वी कैन यूज दैट। इज दैट क्लियर? देर इज अ रिक्वायरमेंट फॉर एन API फॉर यूजिंग गूगल मैप और लाइक द इंफॉर्मेशन दैट ओनली गूगल है। सॉरी, कुछ नहीं, वही API का। So I think this particular line is clear, na? Ki in case we want to get Google Maps in our custom computer or custom system, we need to have APIs. Iska tum logo ko feel aa jana chahiye ki why do we need this? That is very important, kyunki wo tumhe na har point pe kaam aayega, har system ko samajhne mein. This is the basic need to develop a solution in kind in a form of software. Yeah, samajh aa raha na ye wali cheez? Ya fir nahi aa raha to no bhi bol sakte, apan aur acha try karenge. और आ रहा था, यस वी बोल सकते। कुछ तो बोल ही नहीं रहे तुम लोग सर? नो। अच्छा ठीक है, तो थोड़ा एक बार मैं बता देता थोड़ा सा, आई गेस काफ़ी को आ रहा है काफ़ी को नहीं। देखो गूगल, लेट्स से एक गूगल मैप्स पे अगर अपन जाते हैं तो यू विल जस्ट डायरेक्टली गो टू देयर वेबसाइट एंड यू वांट टू क्लिक कराना, तो ऑल दिस इन्फॉर्मेशन दैट इज अवेलेबल इन केस आई वॉन्ट ऑल दिस इन्फॉर्मेशन एट माई प्लेस एज वेल। मेरे को अगर ये सारी इन्फॉर्मेशन चाहिए, अभी तो ये वेबसाइट पे है ना, अगर हमें ये मेरे सिस्टम में चाहिए और मेरे को चाहिए कि है ना मैं एक्स वाई जेड जगह पे यहाँ पे इसको प्लेस कर सकूँ, तो ये वाला यू वॉन्ट टू इम्प्लीमेंट मैप इन योर सॉल्यूशन और समथिंग लाइक दैट, सो वेयर यू विल गेट द नेम ऑफ दोस प्लेसेस और द ड्रॉइंग कार्ड ग्राफिक्स रिलेटेड टू दैट। या देखो मैं जूम इन कर रहा, कहीं पे भी अपन जा रहे हैं इस पर्टिकुलर लोकेशन पे, आप यहाँ पे ये लोकेशन है, ये हमें कैसे पता? ये हमें नहीं पता, ये गूगल को पता है। वी वांट टू नो कि गूगल हमें बता दे कि ये वाला लोकेशन यहाँ पे है, हमें ये बता दे कि यहाँ पे इस ये लोकेशन में अगर अपन जूम इन करें तो यहाँ पे एक नदी है, यहाँ पे एक फोर लेन है, यहाँ पे छोटे छोटे लेन्स है, ये सारी इन्फॉर्मेशन हमें चाहिए एंड दैट विल गेट ओनली बाय एपीआई, राइट? चलो लेट्स मूव ऑन फास्टर। तो है क्या इसके लिए, इफ विल डायरेक्टली कम टू दिस पर्टिकुलर प्लेस ना, तो पहला ओवरव्यू के लिए गूगल ने इसके लिए बहुत हेल्प वाली चीज़ बना रखी है, गूगल डॉक्यूमेंटेशन जिसको बोलते हैं, मतलब गूगल डेवलपर के डॉक पे तुम्हें ना काफ़ी कुछ मिल जाएगा। वट यू कैन फाइंड हियर, सी तुम जैसे इस वाले फर्स्ट वाले लिंक पे जाओगे ना, यू विल कम टू दिस पेज एंड दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर ऑल ऑफ यू टू अंडरस्टैंड विद द टाइम, तुम्हें ना डॉक्यूमेंटेशन समझ में आनी जानी चाहिए, मतलब थोड़ा थोड़ा तुम्हें ना डॉक्यूमेंटेशन में जाके देखोगे बहुत सारा कोड ऑलरेडी लिखा हुआ है, यू विल जस्ट फाइंड दैट, यूज दैट एंड मेक योर थिंग्स डन। लार्जली अपन अभी यही एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो इस चीज़ को बहुत अच्छे से समझे जो भी बता रहे हैं।
देखो द फर्स्ट थिंग दैट विल कम टू योर माइंड कि अभी अपन गूगल मैप्स चाहते हैं अपने एप्लीकेशन में, ऐसा कुछ सिस्टम चाहते हैं. देख रहे हो ये कुछ थर्ड पार्टी सिस्टम है और इसमें इन्होंने गूगल मैप्स लगा दिया. हाउ विल डू दैट, लेट्स से यहाँ पे अपन थोड़ा सा नीचे जाते हैं. आई जस्ट शो यू कि कैसे डॉक्यूमेंटेशन देखते हैं. यहाँ पे देखो कुछ कोड लिखा हुआ है, इनकेस अगर तुम्हें अभी नहीं समझ में आ रहा तो एक बार को मैं इसका सैम्पल ट्राई करता हूँ. ट्राई सैम्पल JS Fiddle वाला. अब इस चीज के अराउंड है ना हमें काफी कुछ समझ में आ जाएगा. ये कुछ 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 खुल गया ना, बहुत डरावना लगा. वापस से बोले क्या, फिर से डरेंगे देखा. या व्हाट दिस थिंग इज, यहाँ पे द फर्स्ट थिंग दैट इज रिटन इज HTML, द सेकंड थिंग दैट इज रिटन इज CSS, यू कैन सी दिस थिंग, और थर्ड थिंग दैट इज रिटन इज JavaScript, इट्स अ प्योर JavaScript. और यहाँ पे चौथे में है ना जो हमारा आउटपुट आएगा दैट इज रिटन. ठीक है, ये तीनों फाइल्स क्लियर हैं. दिस इज JavaScript, दिस इज HTML, दिस इज CSS. बहुत छोटा छोटा है. देखो CSS बस इतना बड़ा लिखा हुआ है, HTML बस इतना बड़ा, इसमें भी इतने सारे कमेंट्स दिए हैं, मैं तो कमेंट्स उड़ा ही दूँ. इतना बड़ा HTML और इतना बड़ा CSS, इतना बड़ा JavaScript. अभी अगर अपन इसी तीनों चीज को है ना हम खुद भी इम्प्लीमेंट कर ले सेम जगह पे लिख के, तो वी विल गेट दिस मैप, ऐसा वाला व्यू आ जाएगा हमारे पास. ये वाला चीज क्लियर है कि मैप अगर अपन लाना चाहते हैं तो कुछ कुछ तो लिखा हुआ है, अपन देखते हैं कि क्या लिखा हुआ है. लेकिन इंस्टीड ऑफ दैट ये HTML CSS JavaScript के हेल्प से अपन ला सकते हैं. ये चीज़ तो क्लियर है ना, ये तो समझ में आ रहा है ना कि अपन HTML CSS का हेल्प लेंगे तो ले आएंगे इसको किसी तरीके से. अभी कैसे लाना है देखते हैं. यस यस थैंक्स. तो देखो पहली चीज क्या, ये जो है ना ये सब ऊपर वाली चीज तो सॉर्ट ऑफ ऐसी है कि वो मतलब फ्री स्टाइलिंग के लिए लिखते हैं. मतलब तुम अगर थोड़ा सा HTML का एक दो वीडियो भी देखोगे ना यू विल फाइंड कि ये चीज़ों की इंपॉर्टेंस क्या है. कुछ ज़्यादा बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है. वट एवर द थिंग्स इज हियर, ये जस्ट इस बॉडी के अंदर है. इस पूरे के लिए जो HTML लिखा गया है ना दैट इज जस्ट दिस वन लाइन ऑफ HTML, div id map, div id map. और इफ इनकेस आई वॉन्ट टू रेफर दिस id, वट विल आई डू इन CSS, हैशटैग लगाएंगे. और इसको हाइट को मैंने 100% कर दिया. अगर मैं इसकी हाइट को ऊपर करूँ ना तो देखो ये 100% जितनी बड़ी भी स्क्रीन होगी उतनी बड़ी ये हाइट हो जाएगी. तो ये मैप आ गया. इसमें मैप अभी ऐसे नहीं आया, जस्ट div id मैप लिखने से इसको क्या पता कि मैप आया कि नहीं. हमें कुछ करना पड़ेगा जिससे इसको पता चल जाए कि इस मैप वाली id के अंदर हमें मैप लगा देना है. कैसे करेंगे वो JavaScript से हेल्प से करेंगे. देखो हमने क्या किया, यहाँ पे हमने एक स्क्रिप्ट टैग लगाया है दैट हैज दिस सोर्स. जैसे बूटस्ट्रैप के केस में किया था ना हमने एक लिंक कॉपी कर लिया था कहीं से एंड एक और उसको बस यहाँ पे इंसर्ट कर दिया था, सब कुछ काम करने लगा था. दिस इज maps.googleapis.com. ये गूगल है ना एक्सपोज करती है फॉर यूजिंग देयर पर्टिकुलर API. यहाँ पे है ना एक डमी की भी है. देखो गूगल API ऐसा है ना बिना की का यूज नहीं कर सकते. इफ विल फाइंड दिस की ना यहाँ से यहाँ तक देयर इज अ की AIZA फलाना डिमका और GGG लास्ट में. दिस की इज अ की दैट मतलब सॉर्ट ऑफ डेवलपर्स की है. तुम्हें अगर की चाहिए ना बस एक बार यूट्यूब में सर्च करना हाउ टू गेट फ्री गूगल की, तो वो तुम्हें पूरा प्रोसेस बता देंगे कैसे कैसे किस किस वेबसाइट पे जाना, वहाँ से तुम्हें की मिल जाएगी. इट्स नॉट अ इजी टफ टास्क. इन केस यू वांट टू हेल्प अस अबाउट दैट वो अपन बाद में कर सकते हैं. बट बेसिकली यू विल गेट दिस की फॉर फ्री, फॉर फ्री. सेकंड इट इज नेसेसरी बिकॉज इट विल मेक यू ऑथेंटिकेट यूजर. हाँ नहीं तो अपन कैसे कर पाएंगे, हमें पता कैसे चलेगा कि हाउ गूगल विल नो कि ठीक है यू आर अ डिसेंट अमाउंट गुड यूजर और हम तुम्हें ये एक्सेस दे सकते हैं. तो बेसिकली उस चीज़ के लिए गूगल की देती है. और देर इज सम लाइंस ऑफ कोड रिटन, मतलब कुछ कुछ लिखा हुआ है हमें उससे मतलब नहीं. तो ये पर्टिकुलर चीज वी हैव रिटन इन साइड स्क्रिप्ट. वट वी हैव रिटन इन साइड JavaScript, JavaScript को थोड़ा अच्छे से देखते हैं. ठीक है, तुम्हें बहुत जानी पहचानी चीज़ें लगेंगी. इधर हमने एक लेट मैप डिक्लेयर करा. देर इज अ फंक्शन दैट इज कॉल्ड एज इनिट मैप. दिस फंक्शन इज ऑटोमेटिकली एग्जीक्यूटेड व्हेन एवर द मैप इज गेटिंग रन, क्योंकि JavaScript में लिखा हुआ. अच्छा ठीक है. तो देखो मैप में हमने क्या करा, देर इज अ फंक्शन जो गूगल हमें देती है. अभी तुम बोलोगे ये मुझे कैसे पता चलेगा, गूगल डॉट मैप्स डॉट मैप लिखना है. नहीं पता चलेगा ना. देखो यहाँ पे आएंगे अपन, डॉक्यूमेंटेशन में देखेंगे. ये यहाँ पे लिखा हुआ है मैप डॉट गूगल डॉट फलाना डिमका डॉट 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 और सेंटर एट दिस पर्टिकुलर लैट लॉन्ग एंड जूम इज 8. मतलब इस पर्टिकुलर लैट लॉन्ग के अराउंड तुम सेंटर कर दो मेरे मैप को एंड जूम शुड बी 8. लाइक इनकेस आई जस्ट इंक्रीज द जूम नंबर तो ये डिफॉल्ट में है ना जूम्ड होगा और ज्यादा जूम होगा ये. डॉक्यूमेंटेशन इज समथिंग दैट हेल्प्स यू व्हेनेवर यू गेट स्टक. या व्हेनेवर यू गेट स्टक ना तो तुम्हें डॉक्यूमेंटेशन बहुत हेल्प करेगी बहुत. ठीक है, तो आई गेस ये फंक्शन एग्जीक्यूट हुआ एंड दैट विल फाइंड दिस आई डी. देखो हमने यहाँ पे मैप लिखा था ना आई डी मैप, तो हमने क्या करा यहाँ पे डॉक्यूमेंट सेलेक्ट कर गेट एलिमेंट बाई आई डी
So whenever I'm getting the element by ID, I'm just executing this particular function. The second function, that is the second parameter of this thing. ये syntax Google ने define करा है, हम भी बदल नहीं सकते, उनके developers ने बहुत सोच समझ के design करा. We just need to come through this particular place, इसका link है तुम्हारे पास, और you can try out these things. In case you'll try out these things, you'll get a lot of stuffs around this. मतलब तुम्हें ना पहले तो map ले आओगे. The first thing that you want to bring is map in your system. The second thing that you want to bring, let's say है ना, तुम अभी खुश नहीं हुए map लाके, map से क्या होगा, मतलब बस map आ गया, मजा नहीं आ रहा. तो मैं क्या कर सकता हूँ, इसमें मैं थोड़ी थोड़ी चीज़ें और लगा सकता हूँ. यहाँ पे फिल गो इन अ लेफ्ट बार, और लेफ्ट बार में थोड़ा सा नीचे चलते हैं. बोरिंग नहीं हो रहा आई होप. ऐड मार्कर टू योर मैप, ट्यूटोरियल्स में देखो, ट्यूटोरियल्स में अराउंड इसके अराउंड में तुम लोग घूम सकते हो. ऐड मार्कर टू योर मैप एंड वेबसाइट देखो, इन केस यू वांट टू ऐड मार्कर टू एनी पर्टिकुलर लोकेशन. मान लो मैंने तुम्हें एक फ्लैट लॉन्ग बताया, मैं बोल रहा हूँ कि तुम वहाँ पे है ना, एक मार्कर ऐड कर दो. तो कैसे करोगे, देखो मैं आगे इसका सैम्पल ही खोल लेता, तुम्हें सब कुछ डिटो सेम सेम लिखे लिखे मिल जाएंगे. सिमिलर चीज़ें यहाँ भी लिखी हुई हैं, यहाँ पे भी वही गूगल मैप्स डेमो दैट आईडी थिंग इज देयर. और इसके लिए फंक्शन थोड़ा बड़ा है इन केस यू कैन सी, और ये मैप में स्टाइलिंग सेम है. देखो यहाँ पे इन्होंने थोड़ा डिसेंट मैप बनाने का ट्राई किया, और यहाँ पे मार्कर प्लेस कर दिया. मार्कर प्लेस करने का कोड क्या है, मार्कर प्लेस करने का कोड बस ये है, const marker new google dot maps dot marker. ये गूगल एक्सपोज करती है, उनकी एपीआई से हमें मिल जा रहा है. वेन एवर यू विल इंक्लूड दिस स्क्रिप्ट टैग ना, तो यू विल बी एक्सेसिबल टू ऑल दीज फंक्शंस दैट आर देयर, एंड यू कैन ऑल्सो पोजिशन दैट, एंड यू कैन नेम इट एज मैप मैप. मतलब सिमिलर काइंड ऑफ सिंटैक्स तुम्हें फॉलो करना है, और ये सारी चीज़ें तुम्हें यहाँ पे लिखी मिल जाएंगी. इन केस यू विल फाइंड ना कि मार्कर कैसे ऐड करना, तो दिस इज द कोड फॉर एडिंग मार्कर. इन केस यू फाइंड कि और ज़्यादा मार्कर कैसे ऐड करना, तो यहाँ पे है ना, यू कैन ऐड दिस पोजिशन में तुम्हें वो लिखना पड़ता, लैट लॉन्ग लिखना पड़ता. यू कैन जस्ट फाइंड इट, देखो यहाँ पे यू आर एल यू यू है ना, दिस इज लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड इन दिस पर्टिकुलर फॉर्मेट. इन केस यू विल पास दिस हियर, यहाँ पे लैट लॉन्ग आ जाएगा, राइट. ऐसे ही करके तुम्हें ना इसी के अराउंड बस घूमना है, ज़्यादा कुछ कॉम्प्लिकेटेड नहीं होगा. इन केस योर प्रॉब्लम स्टेटमेंट कंटेन्स दिस गूगल मैप्स वाला थिंग ना, यूजिंग दिस गूगल मैप्स, यू कैन ऑलवेज कम टू दिस पर्टिकुलर डॉक्यूमेंटेशन, यू कैन टेक हेल्प फ्रॉम हियर, एंड यू कैन डू कपल ऑफ स्टेप्स. जो जो चीज़ें यहाँ पे करी गई हैं, लेट्स से यहाँ पे एक मैप है, इस मैप में मेरे को थोड़ा कूल कुछ बनाना है, इस मैप में ना कुछ क्लिक होने से कुछ हो जाए, अगर कुछ ऐड करना है यहाँ पे तो नहीं सही है. मतलब whenever you stuck ना, तो एक reference from the document, document हाँ. has everything, document has everything, solution of your queries. Yes, let's say मैं तुम्हें कुछ और दिखाता, मान लो तुम्हें और two other sources where you will get the help is Stack Overflow and Hack Overflow. Hack will always be there for you. You can connect us at any time. Yeah. Hack Overflow is always available. ठीक है, देखो तुम्हें ना मार्कर का डिज़ाइन चेंज करना है, ये पार्किंग मार्कर हो गया, ये सब हो गया, तो इसके लिए भी तुम लोग ना कुछ कुछ कर सकते हो. देखो यहाँ पे ना बहुत सारा कोड लिखा हुआ है, दिस इज जस्ट अ सिमिलर कोड रिपीटिंग. पोजीशन एक मार्कर का टाइप है, और वो टाइप इज पार्किंग, तो पार्किंग में पार्किंग टाइप मार्कर आ गया. अगर किसी और टाइप का मार्कर चूज करते हैं, मतलब टाइप्स ऑफ मार्कर इज ऑल्सो देयर. अगेन यू कैन कम बैक टू द कोड, और थोड़ा थोड़ा चीज़ देखोगे इसके अराउंड कि कैसे ये इंप्लीमेंट हुआ है, तो यू फाइंड अ लॉट ऑफ स्टफ. देर इज नथिंग दैट इज रॉकेट साइंस हियर, बस छोटा छोटा कोड फंक्शंस है, छोटा छोटा ब्रैकेट्स ऑफ कोड है. यू विल जस्ट पिक दैट अप एंड यूज दैट इन योर कोड. तो इससे तुम्हें ना गूगल मैप्स को बहुत अच्छे से हैंडल कर पाओगे. व्हाट एनीथिंग या बेसिकली यही है. और अदर थिंग्स व्हाट एवर यू वांट टू डू, लेट्स से यू वांट टू ऐड सम एनिमेशंस, तो यहाँ पे तुम सर्च वर्च कर सकते हो एनिमेशंस के लिए. मार्कर एनिमेशंस मान लो. If I'll come to this, so again you'll find this marker animation वाला code. If I'll click on this particular marker, see it starts toggling, है ना? तो ये भी functionality in case you want to add. So there is very small amount of code. What the code is? Just you'll need to add this animation thing inside that particular. ये तुम already बना रहे हो already दूसरी चीजों में marker का. इसमें तुम्हें एक और parameter declare करना है, that is animation. And this animation will implement this animation inside this whenever you click on that. So basically, largely a lot of things are inside this documentation. What do we expect? कि तुम इस documentation के around जाओ whenever you get the problem statement, learn about couple of things, and you'll be good to go. That is where our expectation lies. In case you have any of the doubts, Pankaj कुछ add करना है और कुछ भी, तो अपन थोड़ा बात कर सकते हैं इस बारे में. You can start reading the documents. It will help you a lot. Get familiar with the documents, how to use it, how to use the code, how to read that code, or try to make some manipulation in the code there, play with it. Haan,
थोड़ा मैनिपुलेशन यू विल ट्राई ना, इवन देयर इज अ लॉट ऑफ ऑनलाइन सपोर्ट अवेलेबल, तो उससे तो बहुत चीज समझ में आ जाएंगे. आज आई ऑलरेडी शो यू कि यहाँ पे तो मैं सबका सैंपल रन कर सकती हूँ, और इसका सैंपल ट्राई रनिंग इट ऑन जेएस फिडल ओनली. जेएस फिडल थोड़ा कूल है, तुम्हें आसान भी लगेगा, और यहाँ पे सारी चीज़ें एक जगह दिख जाती है. तो ओवरऑल तुम्हें ये सैम्पल रन करना, तो यू विल फाइंड दिस सैम्पल. देखो ये एनिमेशन वाला सैम्पल, एनिमेशन का कोड, एंड दिस HTML, दिस CSS, दिस एज सिंपल एज दैट. एनीथिंग दैट, एनी क्वेश्चंस दैट यू हैव अराउंड दिस, क्योंकि इसके अराउंड हो सकता है इस क्वेश्चन तुम लोगों को. बताओ डू वी हैव एनी क्वेश्चंस, और इज दैट क्लियर और इज इट नॉट क्लियर? कुछ भी नो, नॉट क्लियर. ठीक है, व्हाट नो सर, क्लियर. अच्छा क्लियर. ध्रुवा इज इट क्लियर और नॉट? कैन यू अनम्यूट अंटिल? अच्छा ठीक है. तो बोलने से तुम लोगों को प्रॉब्लम क्या? आई डोंट नो. ठीक है, एनी अदर डाउट्स इसके अराउंड? अच्छा ऑल राइट, ठीक है. एनी अदर डाउट्स किसी और का? जतिन, जोनश्राम, ध्रुवा, दिव्याश्री, ईशान, Not yet. ये पहले बोल रहा था ना. ठीक है दिवस भी, कैन यू अनम्यूट अंकल? ठीक, क्या चीज नहीं समझ में आ रही, थोड़ा सा उस पॉइंट पे. अभी तक सब सही है, अगर बाद में डाउट हो तो पूछेंगे. हाँ परफेक्ट परफेक्ट. हाँ वो तो है ही, मतलब हमें पता है कि इतनी सारी चीजें एक बार में नहीं जाती अंदर, थोड़ी खुद से प्रैक्टिस करेंगे तो इम्पॉर्टेंट है, बहुत इम्पॉर्टेंट है. आर्टिकल एनालिसिस समझ में ही नहीं आएगा, थोड़ा थोड़ा प्रैक्टिस करके देखोगे. ये तो मैं ना PDF स्लाइड शेयर कर दी जाएंगी आई गेस. And even we are expecting that you go through the PPT and try to read out the documentation. There is one more thing. Apan last slide pe sort of aa gaya. You can read this and khud hi samajh sakte ho ye. I guess everyone has read. Tum log jo code likhoge, in case you write anything, to uske liye tum log hai na. कमेंट जरूर ऐड करना, जरूर ऐड करना, उससे हमें भी पता चलेगा कि व्हाट यू एग्जैक्टली वांट टू टेल, राइट? इट्स अ गुड प्रैक्टिस, इट्स अ वेरी गुड प्रैक्टिस. ये सब ये मीम्स को भरोसा मत करो. चलो आई थिंक वी आर डन, दैट इज ऑल वी वांटेड टू डिलीवर टुडे. आई गेस अगर कुछ भी कहीं पे भी एंड पॉइंट्स हैं, कुछ गैप्स हैं दैट नीड्स टू बी फिल्ड, अपन डिस्कस कर सकते हैं. एल्स क्या पंकज? So we can tell them that they can clarify their doubts in the Slack channel. Yes. I think tum log sab Slack channel pe ho na? All of us are there, na? Yeah, thanks a lot. Slack pe sab log hai na? No. Namaste. Acha. Fir nahi hai to ye link use kar sakte hum log. Pehle bhi shit diya tha. और स्लैक का मतलब ऐप भी है, तो तुम कंप्यूटर से या फिर अपने मोबाइल किसी से भी कनेक्ट कर सकते हो. हां देखो स्लैक ऐसा होता है, मतलब बेसिकली व्हाट्सएप पे क्या होता है ना, बहुत क्लटर हो जाता है, और मतलब बहुत सारी इमेजेस तो मैं ना बहुत चीजें नहीं कर सकते ना, मतलब तुम्हें भी पता ही है कि बहुत कंस्ट्रेन हो जाता है अपन व्हाट्सएप पे. स्लैक पे करते हैं, थोड़ा फील आएगा डेवलप, मतलब जितनी बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस है ना सब यही करती है स्लैक और ये सब. और एगो लो मतलब ऑल अबाउट द डेवलपमेंट, सो लेट्स डू इट इन अ डेवलपमेंट डेवलपर वे. Yes. तो WhatsApp पे आगे बढ़ते हैं. ठीक है, तुम लोग ज्वाइन कर लेना इस लिंक से, इंस्टीट्यूट आईडी से लॉगिन करना, इट वुड इजीली बी ज्वाइन. और कुछ एंड पॉइंट्स हैं तो डिस्कस कर सकते हैं. तो एनी टाइम यू कैन पोस्ट योर डाउट ऑन Slack चैनल, और कैन वी क्रिएट अ सेपरेट चैनल फॉर हैक ओवरफ्लो? हां, इट्स देयर फॉर हैकाथॉन, सो आई थिंक वी कैन यूज दैट ओनली. ओके सर, या इट इज लाइक Discord, या एक्चुअली. तो जिन लोगों ने टीम डिसाइड कर ली है उनका ठीक है, लेकिन जिन्होंने नहीं करी है जल्दी से कर लो. हाँ तो मैं ना रजिस्टर करना है इस इवेंट के लिए, देयर इज अ डीसेंट प्राइस मनी. प्रॉब्लम स्टेटमेंट में भी हमने ना ऐसा ट्राई करा है कि सेकंड ईयर शुड गेट अ बिट ऑफ प्रेफरेंस, और इसमें ऐसा कुछ नहीं है, बहुत रॉकेट साइंस इन्वॉल्व्ड है. मतलब अगर तुम्हें फ्रंट एंड भी आता है तो भी तुम कर सकते हो. मान लो तुम्हें ऐप बनाना आता है लेट्स से, तो तुम्हें ना सिमिलर चीजें, वो सिमिलर API वाला कॉन्सेप्ट वगैरह लगा सकते हो, तुम एप्लीकेशन में भी सेम चीज यूज कर सकते हो. जस्ट दिस HTML विल रिप्लेस विद XML और सारी चीजें, और दैट JavaScript विल रिप्लेस विद Java और Kotlin, या फिर अगर तुम नेटिव करते हो तो React Native, Dart, Flutter किसी में भी हो जाएगी.
मतलब लॉजिक इज लार्जली सेम, जस्ट अगर तुम्हें लॉजिक समझ में आ रहा ना कि ये ऐसे करना है ये ऐसे करना है ये ऐसे करना है, तुम कहीं पे भी कर लोगे. दैट इज हाउ उसका सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लुक्स लाइक. और तुम लोगों लॉजिक इज ऑलवेज इंडिपेंडेंट ऑफ द टेक स्टैक. या एग्जैक्टली. मतलब यू आर लर्निंग दिस कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग, तुम्हें Dijkstra एल्गोरिथम सीखना है, Dijkstra एल्गोरिथम तुमने सीखा, यू हैव नॉट नेवर इंप्लीमेंटेड इट. तुम उसका है ना थॉट ऑफ डेव्स से बहुत जगह पे इंप्लीमेंट कर सकते हो. मतलब बहुत सारी चीजें हैं आई थिंक धीरे धीरे एक्सप्लोर कर लेंगे सेकेंड ईयर में ही अभी. या कॉग्निशा वेबसाइट और कुछ हमें नहीं करना ना आई थिंक. अच्छा एक और चीज जो पता है स्लाइड में भी हमने मिस कर दी डालनी, मैं ना यहाँ पे ऐड कर दूंगा. बेसिकली एक फंक्शन होता है, देयर इज द फंक्शन इज कॉल्ड एज फेच फंक्शन. वो हम भूल ही गए, मतलब हमने डिसाइड करा था डालने का लेकिन साइड डालना भूल गए. बहुत जल्दी जल्दी में बनी है स्लाइड. देखो फेच फंक्शन क्या होती है ना, मतलब जस्ट तुम चले जाना एक बार को, तुम्हें एक वीडियो देख लोगे तुरंत समझ में आ जाएगा. कोई भी API अगर अपन कॉल करते हैं ना, API अगर कॉल करते हैं तो उसका रिस्पॉन्स हमें अगर कॉल करना है ना JavaScript से, तो उसके लिए हमें ये फेच फंक्शन लिखना पड़ता है. मैं तुम्हें दिखाता, मैं तुम्हें कोडिंग क्लब का है ना ये जो है ना cognisha.in ये दिखाता. एक बार देख लो, मतलब पता नहीं कोड को मैं ज़्यादा क्लटर लगे बट मैं दिखा देता तुम्हें. कहाँ हो गई ये, क्या हो गया भाई. देखो हमने जो वो टीम मेंबर्स वगैरह लाया था ना, ये सॉर्ट ऑफ सोर्स कोड है उसको अग्निशा वाली वेबसाइट का. तुम लोग इसको चाहो तो क्लोन भी कर सकते हो, GitHub पे ऑलरेडी अवेलेबल है फ्री में. तो जैसे गैलरी पेज पे जितनी इमेजेज आ रही हैं, गैलरी पेज पे आ गए, ये जितनी इमेजेज आ रही है ना ये हमें बैकएंड भेज रहा है. बैकएंड अलग सर्वर सेटअप है जहाँ पे इमेजेस सारी हो रखी है अपलोड, और वहाँ से है ना ये इधर आ रहा है. वो लाने के लिए हम क्या कर रहे हैं, उस API के एंड पॉइंट पर कॉल कर रहे हैं. देखो ये जो एंड पॉइंट है ना, मैं तुम्हें एकदम रियल एग्जांपल ही दिखा देता. ये तुम्हारा वो डेटा है जो आ रहा है, तुम्हारे में भी ऐसा ही आएगा. अगर तुम्हें इसको फॉर्मेट करना है तो एक एक्सटेंशन आता है JSON फॉर्मेटर, तो उससे है ना ये फॉर्मेट हो जाता है जो अभी हमने दिखाया था पहले. ये डेटा आ रहा है गैलरी का कौन सा डेटा है जिसमें सारी इमेजेस पड़ी हुई हैं, कहाँ किस किस फाइल पे. अपन क्या कर रहे हैं, उस सब इमेजेस को यहाँ पे लूप लगा के, इसमें तो लूप नहीं लग रही है, मैं कार्ड्स में दिखा देता तुम्हें. देखो हाँ, देखो जैसे डिपार्टमेंटल इवेंट्स के जो कार्ड है, ठीक है, डिपार्टमेंटल इवेंट्स के कार्ड में हमने एक लूप लगाया और ये पूरा HTML हमने लिखा. अब यही HTML है ना, उस डेटा को बस रिप्लेस करके ये बार बार रन हो रही है. ये लूप फॉर लूप जितनी लेंथ है उसकी उतनी बार वो रन हो रही है, और वो डेटा जब को जाकर के लास्ट में अपन है ना उसको इनर HTML में ऐड कर दे रहे हैं. इनर HTML में ऐड करने का मतलब उस HTML में अपन जाकर के लास्ट में लिख दे रहे हैं कि हाँ ये कार्ड हमारी तैयार हो गई. फिर सेकंड कार्ड ऐड कर दिया, थर्ड कार्ड ऐड कर दिया. मतलब बेसिकली लॉजिकली अपन कर क्या रहे ना कि सारे टाइम डेटा उस API से फेच कर रहे हैं, उस पर लूप लगा रहे हैं, वो कार्ड बना रहे हैं और उसको हम वापस से इसमें ऐड कर दे रहे हैं. बस मतलब शॉर्ट ऑफ ये मैंने क्यों बताया, क्योंकि ये हर जगह हमने है ना यहाँ पे फेच फंक्शन यूज किया है. देयर इज समथिंग कॉल्ड एज FETCH, ये JavaScript प्री डिफाइन देती है. ये जो URL है ना, ये URL ऐसे JavaScript डायरेक्ट नहीं समझेगा ना कि इस URL पे जाना है, तो इसको फेच लिखते हैं. और ये सिंटेक्स लिखना पड़ता है क्योंकि ये प्रोमिसेस रिटर्न करती है. देयर इज अ लॉट ऑफ थिंग्स अराउंड दिस, लेकिन वो अपने नहीं जा सकते. ये लाइन तुम्हें कॉपी पेस्ट कर दोगे जस्ट. इसके बाद है ना वेन एवर यू विल डू डेटा तो यू विल गेट दैट डेटा. मतलब इनकेस अगर नहीं समझ आया तो एक बार फेच के बारे में तुम सर्च करके देखना, यू विल फाइंड अ लॉट ऑफ डिटेल्स अराउंड दैट. एंड दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट एज वेल इनकेस यू आर डीलिंग विद APIs एंड ऑल. अपन है ना उसको ऐड करके उस डॉक्यूमेंटेशन में, और कुछ अच्छा सा डिसेंट सा वीडियो ऐड करके उसके बारे में शेयर करेंगे उस शीट को. ठीक है, परफेक्ट. 15 लोग हो गए भाई. चलो ठीक है, आई थिंक वी आर गुड टू गो. थैंक यू सर. या थैंक्स.